तो अब आप फिर गोश पर आवाज हो जाएं कि इस अज़ीम-उश्शान इजलास में एक ऐसे दिलनशी तकरीर करने वाले बेबाक खतीब उम्दा नकीब हजरतुल इज्जत अज़ीमुल मर्तबत हजरत मौलाना वो मुफ्ती कफील अशरफ साहब दावत बरकातहुम जो लखनऊ की सरजमीन से तशरीफ लाए हैं वो आपके बीच तशरीफ फरमा है। आइए अब मैं बिना किसी ताखिर तमहीद के हजरतुल इज्जत अज़ीमुल मर्तबत बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता फन उर्दू अदब ही नहीं बल्कि तवारीख इस्लाम के तवारीख इस्लाम के अंदर कमा हक हो महारत रखने वाले एक आलिम कबीर फाजिल जलील बहरुल रईक अदीमुन नजीर हजरत मौलाना मुफ्ती कफील अशरफ साहब चतुर्वेदी दामत बरकातहुम से दरख्वास्त पेश करते हैं कि आप अपने कीमती बातों से हम खाबिदा कौम को बेदार फरमाएं। इस शेर के साथ कि दरिया को खुद पे जोम था धारे पे आ गया, मचल के बोले सुभान अल्लाह, दरिया को खुद पे जोम था धारे पे आ गया, लेकिन मैं बच बचा के किनारे पे आ गया और मुझको बुलाने वालों की उम्रें निकल गई, मुझको बुलाने वालों की उम्रें निकल गई, चोढ़ली वालों तुम्हारे एक इशारे पे आ गया, तुम्हारे एक इशारे पे आ गई। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والصلاة والسلام على سيد الأولين والصلاة والسلام على سيد الآخرين والصلاة والسلام على سيد الأفصحين والصلاة والسلام على سيد الأشجعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والصلاة والسلام على سيد الأولياء والصلاة والسلام على سيد الأتقياء والصلاة والسلام على سيد الأصفياء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان الحكيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال الله تعالى بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ وقال الله تعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر وقال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم وقال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وقال الله تعالى إنما المؤمنون إخوة إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله واتقوا الله لعلكم ترحمون وقال الله تعالى ورفعنا لك ذكرك وقال الله تعالى إنك لعلى خلق عظيم فقال الله تعالى فولي وجهك شطر المسجد الحرام وقال الله تعالى في القرآن الكريم والفرقان الحكيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم رواه مسلم أيضا عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أكرموا أصحابي فإنهم خياركم ثم يظهر الكذب رواه النسائي وعن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه رواه البخاري ومسلم
وعن ابي الدرداء قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مائک آپریٹر صاحب مائک ٹھیک کریں آواز کھنچ جا رہی ہے آواز ٹھیک کریں مائک کھنچ رہی ہے ان العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الارض حتى الحيتان في الماء ان العلماء ورثه الانبياء ان الانبياء لم يورثوا دينهم ولا درهما انما ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحظ وافر رواه الترمذي وابن ماجه وابي داود ورواه احمد وقال عليه الصلاة والسلام تبرك بالقرآن فإنه كلام الله وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا القرآن أقواما وعن عثمان بن عفان قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ قرآن مجید عرش معلی سے نازل ہونے والی سب سے آخری کتاب قرآن مجید جس کو رب ذوالجلال نے آج سے 1456 سال پہلے یہ سب کاؤنٹڈ ہے شمار شدہ ہے ریفرنس دیے جاتے ہیں حوالہ جات پیش کیے جاتے ہیں مذاکرے میں مناظرے میں کنورسیشن میٹنگز میں علمی مباحث میں شعبہ تاریخ میں قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ قرآن مجید جس کی سب سے پہلی آیت شریفہ 17 رمضان 13 اگست 610 عیسوی کو کون ان کے آقا امام الانبیاء شافع روز جزا رسول عربی پیغمبر اسلام نبی آخر الزمان سیدنا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قلب اطہر پر نازل ہوئی قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ اللہ نے لفظ قرآن قرآن مجید میں 69 مقام پر نہیں 72 مقام پر استعمال فرمایا قرآن مجید میں لفظ قرآن سب سے پہلی مرتبہ سورہ مزمل شریف میں نازل ہوا ورتل القرآن ترتیلا قرآن میں ہو غوطہ زن اقبال کہتا ہے قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ وہ قرآن کے جس کو سینہ مصطفیٰ پر نازل کرنے کے لیے سید الملائکہ جبریل امین سدرۃ المنتہا سے بارگاہ رسول تک سدرۃ المنتہا سے محفل مصطفیٰ تک سدرۃ المنتہا سے غار حرا تک سدرۃ المنتہا سے کوہ صفا تک 3500 سال کا سفر طے کر کے تشریف لاتے تھے جو پلک جھپکنے میں مکمل ہو جاتا تھا طی الزمان کی بحث جو حضرات پڑھتے ہیں عالم کی جو بحث پڑھتے ہیں اقسام عالم کی وہ جانتے ہیں کہ فاصلے کا کوئی مقام نہیں ہوتا اللہ کے نورانی فرشتوں کے لیے ہم اور آپ یہ سفر کریں گے تو 3500 سال کا وقفہ لگے گا مدینے والے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مشکات شریف کی حدیث میں فرمایا راوی ہیں جناب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک آسمان سے دوسرے آسمان کا فاصلہ 500 سال کی مسافت ہے اور قرآن نے آسمانوں کی تعداد متعین فرما دی خلق سبع سماوات طباقا اللہ نے 7 آسمان طبق در طبق پیدا فرما دیے تو نبی نے فاصلہ بتا دیا اور اللہ نے آسمانوں کی تعداد بتا دی 535 3500 سال کا فاصلہ طے کیا جبریل امین کتنی مرتبہ تشریف لائے بارگاہ رسول میں جبریل امین کتنی مرتبہ تشریف لائے مدرسہ تحفیظ القرآن کا یہ کارنامہ جو آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے 14 حافظ قرآن بچوں کے سروں کے اوپر یہ صاف و شفاف چمکتی ہوئی جو دستار نظر آ رہی ہے ان کے سینے میں رب ذوالجلال نے اپنے فضل و کمال سے اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل میں قرآن مجید کے 86,700 الفاظ نقش فرما دیے ہیں تب جا کے یہ ان کو منصب اعلیٰ نصیب ہوا ہے سبحان اللہ کہہ دیجئے یہ ایسے ہی نہیں مل گیا ان کو شوق میری لئے میں ہے شوق میری نئے میں ہے
नगमे अल्लाहू मेरे रगो पे में। अगर अल्लाह ने इनको शौके कुरान नसीब ना किया होता, अगर अल्लाह ने इनको ज़ौक़े तिलावत नसीब ना किया होता, इनके वालिदैन करीमैन को अल्लाह ताला ने हिम्मत और हौसला सब्र और ज़ब्त ना दिया होता, तो क्या ये बच्चे हाफिज़े कुरान हो पाते? इस मदरसे दीनिया ने इनकी दयानत और शराफत की बुनियाद पर जो खिदमत का फरीजा अंजाम दिया, हमारे दाई मुकर्रम जनाब हजरत अलहाज मोहम्मद एजाज साहब मद्दज़िलाली, जिन्होंने तारीख लेने से लेकर आज सफर के दौरान तक न मालूम कितनी मरतबा बाकायदा खैरियत बताई है, जलसे की तैयारियां बताई हैं, नज़्म व ज़ब्त बताया है, और उस्तादुल उलमा मुबल्लिगे इस्लाम मिल्लत की अजीम शान खिदमत का फरीजा अंजाम देने वाले, बिलखसूस दीनी तालीमी सुन्नती हदीसी कुरानी तालीम का फरीजा अंजाम देने वाले इज्जत माब आली जनाब उस्तादुल उलमा हजरत मौलाना मुफ्ती निअमतुल्लाह साहब अल कासमी दामत बरकातहुम, जो नमूना इस्लाफ में से हैं, महर्ष का दुआ से दारूम देवबंद कि जिसकी बुनियाद डाली थी 160 साल पहले, 160 2022 है ना, 1443 हिजरी चल रहा है, 1283 हिजरी में फरीजा निजामत अंजाम देने वाली अदबी शख्सियत जनाब मौलाना तनवीर जकी साहब ने अभी मुआर्रिख इस्लाम का एक लकब इस्तेमाल किया था, इस हकीर फकीर को यह तहरीरी एजाज कौली नहीं तहरीरी एजाज दारुल देवबंद ने 2009 में इनायत फरमाया था। पता नहीं अकाबिर को, अहलुल्लाह को, मुहद्दिसीन को, मुफस्सिरीन कुरान को, मुअर्रिखीन को, इस ना अहल, इस ना खानदा और इस इंतहाई नाशना हरूफ नाशना इंसान के अंदर क्या कैफियत नजर आई। अब बड़ा जिम्मा हो गया है कि कोई बात कही जाए मेंबर इस्लाम पे बैठ कर, तो अपने अकाबिर के यकीन उनके एतमाद को कायम रखते हुए हमें एक एक लफ्ज़ बोलना रहता है। अगर मैं ये कहूँ कि अल्लाह के कुरान में या अय्युहल्लज़ीना आमनू 88 मकाम पर है और इन बच्चों ने 88 मकाम पर या अय्युहल्लज़ीना आमनू याद किया है, 88 मकामी पर निकलना चाहिए। अगर मैं कहूं कि कुरान मजीद में यालमून 85 मकाम पर है, तो कुरान मजीद में यालमून 85 मकाम पर निकलना चाहिए। अगर मैं कहूं कि कुरान मजीद में सूरह कौसर में सबसे छोटी सूरत जो याद की इन्होंने, उसमें 42 हुरूफ हैं, तो 43 हुरूफ नहीं निकलना चाहिए बाकायदा सोखाई जिसके हुरूफी साथ हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो जलसे को ऐसे ही कामयाब फरमा दिया, सोखाई में हुरूफ बाकायदा साथ हैं और जन्नत के दरवाजे साथ हैं और नमाज मगरिब में रकाते साथ हैं और खाना काबा के तवाफ के चक्कर साथ हैं और सही है सफा मरवा की दौड़ वो भी साथी है और आसमान भी साथ हैं। मैं अर्ज कर दूं आपसे कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ने बाकायदा तौर पे सूरह फलक में 71 हरूफ नाजिल फरमाए, सूरतुन नास में 80 हरूफ नाजिल फरमाए, अगर एक हर्फ आगे पीछे निकल जाए, घर में कुरान मजीद में जाकर कुरान मजीद के अंदर अल्फाज का शुमार कीजिए, एक हर्फ में फर्क निकलेगा, तो बताइए हमारे अकाबिर का यकीन जख्मी नहीं हो जाएगा? इसलिए ये मेंबर इस्लाम है, यहां अपनी बातें नहीं की जाती, अखबार में पढ़ी हुई बातें नहीं बयान की जाती, छपी छपाई बयान नहीं की जाती, यहां इल्म की गहराई, कलामुल्लाह की हक्कानियत, हदीस मुस्तफा की सदाकत, इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा सीरत, सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जिनके मसलक हक्का की पैरवी करने वाले दुनिया में 1,70,00,000 हनफी मुसलमान हैं, उनकी शान फकाहत के साथ अकाबिर दारुल देवबंद के जिन्होंने आज से हुज्जतुल इस्लाम मौलाना कासिम नानौतवी रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने 15 मुहर्रम अल हराम 1283 हिजरी बरोज पंचशंबा जुमेरात के दिन और 30 मई 1866 को शहरे देवबंद में दरख्त अनार के नीचे दारुल उलूम की बुनियाद डाली थी, उनकी काविश जमीला ही है, हजरत मौलाना की मसाइए हसना ही है, आप हजरात का ताउन है, आप हजरात ने जो अल्लाह के अता किए माले हलाल से इन बच्चों की जो खिदमत की, मदरसे मस्कूरा की जो खिदमत की, अल्लाह ताला इस पर आपको अजर जजील से नवाज दे, अजर अजीम से नवाज दे, आमीन। लॉकडाउन से कबल मेरा एक सफर होने वाला था, अजीजम मौलाना मोहम्मद मेराज साहब कासिमी सल्लमहुल्लाह ताला अज़्ज़ा वजल्ला ने पूरा इंतज़ाम कर दिया था मेरे आने जाने का, अल्लाह की मर्जी आना नहीं हुआ, खगड़िया में पहली मरतबा अल्लाह को मंजूर हुआ। आज के अज़ीम शान तारीख साज बा रौनक बाबरकत दीनी इजलास जलसा दस्तारबंदी में हाजिरी हो, इज़्ज़त माब आली जनाब हज़रत क़ारी अताउल्लाह साहब मद्दज़िलाली, जिस जब से मैं आया हूँ तब से इस वक्त तक उलमाए कराम की खिदमात, मेहमानान कराम की खिदमात, तमाम मुआविनीन
तमाम जितने भी खादिमीन हैं जिनको जो जिम्मेदारियाँ दी गई हैं, अल्लाह ताला उन तमाम हजरात की उन खिदमतों को कबूल मकबूल फरमाए। मैं देख रहा हूँ कोई बैठा नहीं, कोई लेटा नहीं, प्यास खुद के लगी है मगर प्यास बुझा रहे हैं वो उलमाए कराम की, मेहमानान कराम की। छोटा से गांव है, बड़ा शहर नहीं है, ये ज़िला नहीं है, ये मेट्रो सिटी नहीं है, उसके बावजूद यहाँ पर ग़ुलामान मुस्तफ़ा की एक तादाद है, आशिकान मुस्तफ़ा की बाकायदा एक तादाद है, बुज़ुर्गान दीन रहीमहुमुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन से मोहब्बत करने वाले लोग मौजूद हैं। मैं अर्ज़ कर दूँ आपसे, अल्लाह से दुआ ये है इन 14 बच्चों को मुल्क व मिल्लत की खिदमत करने वाला बना दे। मैंने हर बच्चे से कहा दस्तार बांधते वक्त कि बेटा अल्लाह ने तुमको ये नेमत अता फरमाई है, इसकी कद्र करना। ये बच्चे गवाही देंगे मैदान महशर में। मैंने अर्ज का दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, मुबारक मौका है दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, हमेशा कुरान मजीद की तिलावत करते रहिए और हम लोगों के लिए दुआ करते रहिएगा। अल्लाह ताला इनको आलिम दीन भी बनाए, आमीन कहिए। अल्लाह इनको फाजिल इस्लाम बनाए, अल्लाह इनको मुफ्ती दीन बनाए, अल्लाह इनको मुहद्दिस भी बनाए, अल्लाह इनको मुअर्रिख भी बनाए, अल्लाह इनको मुहक्किक भी बनाए, अल्लाह इनको शारिह हदीस भी बनाए, अल्लाह इनको मुफस्सिर कुरान भी बनाए, अल्लाह ताला इनको बाकायदा वली कामिल बनाए, अल्लाह ताला इनको समाज मुआशरे और मिल्लत मुल्क हिंदुस्तान जैसे मौलाना अबू कलाम आजाद रहमतुल्लाह ताला अलैह जो आजाद हिंदुस्तान के सबसे पहले वजीर तालीम थे, ही वाज द फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर ऑफ आवर कंट्री, हमारे आजाद हिंदुस्तान के सबसे पहले वजीर तालीम, सबसे पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे, अल्लाह ताला इनके अंदर आलिमाना सलाहियत पैदा फरमाए। नबी बेमिसाल है, नबी की जात बेमिसाल है, नबी का कलाम बेमिसाल है, नबी का पयाम बेमिसाल है। अल्लाह ने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अथर पर नाजिल होने वाले कुरान की हिफाजत का वादा खुद फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, और एक मरतबा नहीं फरमाया मैं हिफाजत करूंगा, तीन मरतबा तकरार के साथ फरमाया, तीन मरतबा तकरार के साथ, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र, इन्ना हमने हमने हमने, ये दैट्स नॉट माई वर्डिंग, ये हमारे अल्फाज नहीं है, अल्लाह ताला ने तीन मरतबा कहा हमने हमने हमने। जब कुरान की हिफाजत का मामला आया, कुरान के तहफ्फुज का मामला आया, नमाज की फर्जियत का मामला आया तो एक रब इस्तेमाल किया अकीमुस्सलात था, नमाज कायम कीजिए, जकात की फर्जियत का मामला आया तो वातुस जकात था, जकात अदा कर दीजिए, रमजान शी की फर्जियत का मामला आया तो कुतिबा के जरिए रमजान के रोजों को फर्ज कर दिया, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए, और हज बैतुल्लाह की बाकायदा बात आई तो अल्लाह ने फरमाया वातिमुल हज वल उमरा लिल्लाह, हज और उमरे को तमाम करो, हज और उमरे को तमाम करो। मगर जब कुरान की हिफाजत का वादा आया, जब कुरान मजीद की हिफाजत की बात आई तो अल्लाह ने एक मर्तबा नहीं, दो मर्तबा नहीं, तीन मर्तबा फरमाया इन्ना हमने नहनु हमने नज़लना हमने, तीन मर्तबा आया अल्लाह ने, तीन मर्तबा फरमाया तकरार के साथ, इन्ना हमने नहनु हमने नज़लना ज़िक्र, हमने इस जिक्र को, इस कुरान को, इस नसीहत को हमने नाजिल किया, और फिर फरमाया व इन्ना लहू लहाफिज़ून, इन्ना लहू लहाफिज़ून, हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। चार मर्तबा अल्लाह ताला ने ज़मीर इस्तेमाल की अपने लिए। मैं अर्ज कर दूं तो कुरान बेमिसाल है, कुरान का बयान बेमिसाल है, कुरान बेमिसाल है, कुरान का बयान बेमिसाल है, कुरान की जुबान बेमिसाल है, शान कुरान में सुभान अल्लाह कह दीजिए, कुरान की जुबान बेमिसाल है, कुरान का बयान बेमिसाल है, कुरान का ऐलान बेमिसाल है, कुरान के अहकाम बेमिसाल हैं, कुरान का पयाम बेमिसाल है, माह शाबान बेमिसाल है, अल्लाह ने फिर से रहमतों बरकतों से भरा माह शाबान नसीब फरमाया, शाइबा यशबू शाबा यशबू, शाबान के माने होते हैं फूटना, रहमत का फूटना, बरकतों का निकलना। अल्लाह ताला ने इसी माह शाबान में सबसे पहली मर्तबा खाने काबा को किबला बनाया था। माह शाबान का मशहूर वाकया तहवीले किबला का वाकया है। माह शाबान में अल्लाह ताला ने खाने काबा को किबला बनाया। हर महीने की एक फजीलत है, हर महीने की खसूसियत है, जैसे माह रजबुल मुरज्जब में अल्लाह ने महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बैतुल्लाह, मैं अर्ज कर दूं आपसे, बैतुल्लाह शरीफ से सफर करा के बैतुल मक़दिस पहुंचाया जिब्रील अमीन अलैहि सलाम के साथ बुर्राक के जरिए, उसके बाद बैतुल मक़दिस से पहले आसमान तक और पहले आसमान से सातवें आसमान तक बाकायदा जिब्रील अमीन के साथ पहुँचा दिया सफर में मेराज शरीफ में। पाँच वक्त की नमाजें फ़र्ज हुई रजब के महीने में, रजब के महीने में पहली मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अत्तहियात पढ़ी, उससे पहले तहियात नहीं पढ़ी जाती। मेराज की शब में दसवें साल ग्यारहवें साल जब मेराज शरीफ हुई तो पहली मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत के ग्यारहवें साल में अत्तहियात पढ़ी, क्योंकि मेराज के अंदर ही अत्तहियात के अल्फाज अदा हुए हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अक़दस से।
मैं अर्ज कर दूं आपसे, बेशक सुभान अल्लाह। ऐसे ही बकरीद, बकरीद के महीने में हज बैतुल्लाह का फरीजा अंजाम दिया जाता है। माह रमजान कुरान मजीद का नुज़ूल का मौका है। शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि रमजान तो कुरान का महीना है, रमजान तो कुरान का महीना है। मैं अर्ज कर दूं आपसे, ऐसी शाबान में क्या वाकया पेश आया, क्या जाना हमने, कितनी पढ़ी हमने तारीख इस्लाम। अभी मुफ्ती साहब ने बयान फरमाया अजमत कुरान के मुतालिक, हमारे अकाबी ने क्या क्या मेहनतें फरमाई, आज के हमारे जिम्मेदार उलमाए कराम माशाल्लाह क्या क्या मेहनतें अंजाम दे रहे हैं। क्या पढ़ा हमने अजमत कुरान के बारे में, क्या उसकी तारीख जानते हैं नुज़ूल कुरान के बारे में। सोशल नेटवर्क, सोशल मीडिया में जिसके जो समझ में आता है वो कुरान मजीद के मुतालिक अपनी राय पेश कर देता है। कुरान वो किताब नहीं कि जिसमें बंदा अपनी राय पेश कर सके। من قال في القران برايه مقعده في النار, जिसने कुरान में कोई बात अपनी राय से कह दी उसका मकाम जहन्नम में हो गया, बेशक। فقد اصاب, अगर उसकी राय सही भी हुई तब भी उसने गलती की। कुरान में राय नहीं चलती, कुरान में राय नहीं चलती। अर्श मुअल्ला से कुरान नाजिल होता है, सिद्रतुल मुंतहा पर आता है, सिद्रतुल मुंतहा से कुरान पहुंचता है जिब्रील अमीन के पास से, तो बारगाह मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब कुरान की पहली आयत नाजिल हुई, क्या तारीख थी, 13 अगस्त। मैं उसका दुआ से पहली मदद जिब्रील अमीन तशरीफ लाए 12 फरवरी सन 610 ईस्वी को, 41वें साल के पहले दिन। अभी मैं कारी साहब मैं यहाँ पर जोड़ रहा था, जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम 41वें साल के पहले दिन तशरीफ जब लाए, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ का जब 41वें साल का पहला दिन लगा और पहली मरतबा जिब्रील अमीन गारे हिरा में तशरीफ लाए, तो 41वें साल का पहला दिन, उसी वक्त हमारे जहन में अल्लाह ने बात डाली, ये ट्यूबलाइटें जो जल रही हैं माशाल्लाह सुखाई के जलसे में, ये भी माशाल्लाह 41 ही जल रही है, सुभान अल्लाह कह दीजिए। ये ट्यूबलाइट भी 41 जल रही है, तो नबी का नूरे नुबुव्वत जगमग जगमग हर जगह कर रहा है। मैं अर्ज कर दूं आपसे, मैं अर्ज कर रहा था आपसे, पहली मरतबा तशरीफ लाए और नबी उस वक्त भी बुलंदी पर थे, मध्य प्रदेश में भी। एक साहब ने सवाल किया, क्या वजह है कि गारे हीरा में कुरान की पहली आयत क्यों नाजिल हुई, क्या वजह है गारे हीरा में कुरान की पहली आयत क्यों नाजिल हुई। कुरान कोहे सफा पर भी आ सकता था, कुरान गारे सौर में भी नाजिल हो सकता था, कुरान मैदान बद्र में नाजिल हो सकता था, कुरान शहर मदीना में आ सकता था, कुरान बैत खदीजा में नाजिल हो सकता था, कुरान हरम शरीफ में नाजिल हो सकता था, कुरान मकाम इब्राहिम पर नाजिल हो सकता था। व्हाट इज द मेन रीजन ऑफ दैट, क्या वजह है, क्या रीजन है, क्या कारण है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा से 5 किलोमीटर के फासले पर बाकायदा गारे हीरा में तशरीफ फरमा, और गारे हीरा की बुलंदी, एक आलिमेदीन ने, कानपुर के आलिमेदीन ने भी एक व्हाट्सएप पे सवाल भेजा था कि गारे हीरा की ऊंचाई कितनी है, आलिमेदीन है माशाल्लाह, उन्होंने सवाल किया था, तो मैंने अर्ज किया 1926 फीट की बुलंदी पर अल्लाह के नबी तशरीफ फरमाते जब कुरान की पहली आयत आई है, जब कुरान की पहली आयत आई है और जब कुरान की आखिरी आयत नाजिल हुई, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल इस्लाम दीना, जब कुरान की आखिरी आयत आई तब भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाले रहमत की बुलंदी पर थे, और जवाले रहमत की बुलंदी उससे भी ज्यादा है, 2400 फीट की बुलंदी पर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा, और बकरीद की 9 तारीख हज बैतुल्लाह का फरीजा अंजाम दे रहे हैं, साथ में 144,000 सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन मौजूद हैं। असर के वक्त आयत शरीफा नाजिल हो रही है, नबी पर जब पहली आयत आई तब भी बाकायदा नबी बुलंदी पर थे, और नबी पर जब आखिरी आयत आई तब भी नबी बाकायदा बुलंदी पर थे। सबब यह है क्योंकि अल्लाह का कलाम बुलंद है, सुभान अल्लाह कहिए, अल्लाह का कलाम बुलंद है, अल्लाह का पयाम बुलंद है, रसूल का मकाम बुलंद है, नबी का मकाम बुलंद है, अल्लाह की शरीयत का मकाम बुलंद है, अल्लाह के फरिश्तों का मकाम भी बुलंद है। तो अल्लाह ताला ने जाहिरी तौर पर भी महबूब को बुलंदी पर बाकायदा भेज दिया जब कुरान की पहली आयत करीमा आई, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इक्रा बिस्मि रब्बिकल लजी खलक, ए नबी पढ़िए अपने रब के नाम से पढ़िए जिसने पैदा किया, प्रोक्लेम इन द नेम ऑफ थाई लॉर्ड हु क्रिएटेड, इसका ट्रांसलेशन बनेगा, पढ़िए अपने रब के नाम से, जैसे पढ़ा नहीं जाता या रहमान या रहीम या करीम अल्लाह पाक के 99 नाम। अभी हम मेहमान खाने में पढ़ के आए हैं अस्माए बारी ताला, हे ब्रह्म, हे करुणाशील, हे अधीश्वर, हे कृपालु, हे दयालु, हे कृपा करने वाले, हे दया करने वाले, जैसे पढ़ा नहीं जाता है, इक़रा बिस्मी, पढ़िए अपने रब के नाम से, हमने पढ़ाई नहीं। अल्लाह ताला हमारी मदारिस इस्लामिया को हर किस्म की बदनजरी से महफूज फरमाए,
आमीन। और सुबह कयामत तक लिए बाकायदा इनको कायम और दायम रखे और इनको बाकी रखे। आमीन। इन मदारिस इस्लामिया की बरकतों से आज कुरान मजीद की सदाए तौहीद बुलंद हो रही है। बेशक मस्जिद की अजानों के जरिए से नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नबुव्वत और रिसालत का ऐलान हो रहा है। एक मस्जिद से बाकायदा पांच वक्त की अजानें होती हैं और पांच वक्त की अजानों में प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की 10 मर्तबा नबुव्वत और रिसालत याद दिलाई जाती है। अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। पिछले किसी पैगंबर की शरीयत में यह एहतमाम नहीं हुआ। बेशक पिछले किसी नबी की शरीयत में यह एहतमाम ना हुआ कि उस पैगंबर की पैगंबरी एक दिन में याद कराई जाए। मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत में दो वक्त की नमाज थी, मगर वहां नबुव्वत और रिसालत याद नहीं दिलाई जाती। ये प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हैं जिनके लिए अल्लाह ताला ने ये इंतजाम फरमा दिया। अजान का हुक्म मदीने मुनव्वरा में आया बाकायदा, पहली मरतबा जो अजान दी गई है। मैं अर्ज कर दूं आपसे, पहली मरतबा जब अजान दी गई जनाब हजरत बिला अब्दुल्लाह इब्ने ज़ैद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ख्वाब में देखा और वो ख्वाब बाकायदा प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बयान फरमाया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिलाल की आवाज़ बुलंद है, बिलाल की आवाज़ बुलंद है, बिलाल को जा करके बिलाल की आवाज़ अच्छी है, बिलाल की आवाज़ बुलंद है, ये अजान के अल्फाज बिलाल को सिखा दो, समझा दो। पहली मरतबा बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला ने अजान मदीना मुनव्वरा में दी। मक्का मुअज्जमा में अस्सलातुल जामिया के अल्फाज इस्तेमाल होते थे अजान के मकाम पर। मक्का मुअज्जमा में जुमे के दिन जुमे के लिए यौमुल अरूबा का लफ्ज इस्तेमाल होता था। यौमुल अरूबा, जुमे के दिन को जुमा नहीं बोलते थे, यौमुल अरूबा बोला जाता था। जब कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मदीना मुनव्वरा में सूरतुल जुमा नाज़िल फरमाई, उस दिन का नाम जुमा पड़ गया, सूरह जुमा। मैं अर्ज कर दूं आपसे, मक्का मुअज्जमा में रोजे फर्ज नहीं हुए थे, मक्का मुअज्जमा में हज बैतुल्लाह फर्ज नहीं हुआ था, मक्का मुअज्जमा में जुमे की नमाज सहाबा इकराम नहीं अदा करते थे। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पांच वक्त की नमाजें नहीं अदा कर पाई, मेराज शरीफ से पहले इंतकाल हुआ उनका। मेराज शरीफ में पांच वक्त की नमाजें फर्ज हुई, बगैर नमाजे जनाजा दफनाई गई बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा, क्योंकि मक्का मुअज्जमा में इंतकाल हुआ बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली बीवी। और नमाज़े जनाजा का हुक्म आया मदीना मुनव्वरा में 3 साल के बाद, हिजरत के बाद सन 622 ईस्वी में, 1 हिजरी में नमाज़े जनाजा का हुक्म आया भोपाल में। इस वक्त माशाल्लाह वो अब तो मुफ्ती शहर हैं, माशाल्लाह मुफ्ती अबुल कलाम कासमी साहब मद्दज़ाली ने एक मरतबा दरियाफ़ किया था जब हम बहुत शुरू में पहुंचे थे। हमारे पीर मुर्शिद हैं सूफी दौरा मुफ्ती जमा इज्जत मां हमारी जनाब हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल रज़्ज़ाक साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैहि वनव्वर लहु मरकदा जमीयत उलमा हिंद के कौमी नायब सदर थे। हजरत मौलाना कायदे मिल्लत सैयद मोहम्मद अरशद मदनी साहब दामत बरकात हम जिनसे हर मामले में मशवरा फरमाते थे। फिदाए मिल्लत मौलाना असद मदनी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि के मंजूर नजर थे। मुफ्ती आजम मध्य प्रदेश मुफ्ती अब्दुल रज़्ज़ाक साहब दामत बरकात हम उनके और उनके पीर मुर्शिद थे शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि तआला। मैं अर्ज कर दूं आपसे, उनके पीरो मुर्शिद थे शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन रहमतुल्लाहि अलैह। इन बच्चों ने तो माशाल्लाह पेट भर भर के हाफिजा किया। जब ये हाफिजा कर रहे थे ये भूखे नहीं थे, नाश्ता इनको मिलता था अल्हम्दुलिल्लाह, कहिए अल्हम्दुलिल्लाह, खाना मिलता था, सोने के लिए चादरें, ठंडक में कंबल मिल जाते थे, लिहाफ गद्दे मिलते थे। शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने जब कुरान का हाफिजा किया कहां पर किया, माल्टा की जेल में जाके कुरान मजीद का हाफिजा किया था। अल्लाह अकबर कह दीजिए, अपने पीर मुर्शिद शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन रहमतुल्लाहि तआला अलैहि के साथ बाकायदा। आज अकाबिर का जिक्र ही नहीं होता। मौलाना कासिम नानौती रहमतुल्लाहि तआला अलैहि जिन्होंने बाकायदा दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद डाली थी, जिनका इंतकाल 1880 में हुआ। मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाहि अलैहि जिनका इंतकाल 1905 में हुआ। शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन रहमतुल्लाहि अलैहि जिनका इंतकाल 1920 में हुआ, जिनका इंतकाल 1920 में हुआ। अब जब तक सुभान अल्लाह आप नहीं कहिएगा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, दारुल उलूम के नाम आते चले जाएंगे, आते चले जाएंगे। बहुत अकाबिर है। शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैहि जिनका इंतकाल 1957 में हुआ। शेखुल अदब मौलाना एजाज अली रहमतुल्लाहि अलैहि जिनका इंतकाल 1955 में हुआ। शेखुल हदीस मुफ्ती महमूद हसन गंगोही रहमतुल्लाहि तआला अलैहि जिनका इंतकाल 1996 में हुआ। हजरत मौलाना कारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाहि अलैहि जिनका इंतकाल 1983 में हुआ। नहीं, जब ये 10 मर्तबा सुभान अल्लाह कहें तब आप एक मर्तबा कहिए। आपके पास माइक है, यू हैव द माइक, आपके पास माइक है माशाल्लाह, माइक इज इन योर हैंड, आपके हाथ में माशाल्लाह माइक है। ये जब तक के बावाज़े बुलंद सुभान अल्लाह ना कहें, सुभान अल्लाह, आप लोग बोले सुभान अल्लाह,
शेख अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। मैं अर्ज कर दूं आपसे, हजरत मौलाना मोहम्मद अहमद साहब रहमतुल्लाहि अलैह, हजरत मौलाना हबीब रहमान साहब उस्मानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, हजरत मौलाना शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाहि अलैह, उनके वालिद मौलाना मोहम्मद इस्माइल रहमतुल्लाहि अलैह, उनके वालिद मुफ्ती मोहम्मद यहया सहारनपुरी रहमतुल्लाहि अलैह, और उनके वालिद मौलाना इस्माइल रहमतुल्लाहि अलैह, मुफक्किर इस्लाम हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाहि अलैह, अल्लामा सैयद सलामा नदवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, हजरत मौलाना वली रहमानी रहमतुल्लाहि अलैह, काजी मुजाहिदुल इस्लाम कासमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। मैं आज का दुआ से हजरत मौलाना मोहम्मद सालिम साहब अल कासमी रहमतुल्लाहि अलैह, अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, अल्लामा बलियावी रहमतुल्लाहि अलैह, मौलाना फखरुद्दीन मुरादाबादी, नहीं जब तक ये सुभान अल्लाह नहीं कहेंगे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, अहमद साहब बांदवी नारे तकबीर, माशा अल्लाह सुभान अल्लाह। ये तो आपको तरस आ गया मेरे फेफड़ों पर, लंग्स फेफड़ा, 1 किलो 300 ग्राम का फेफड़ा होता है, बदन का भारी अंग कहलाता है, पूरे बदन में सबसे भारी अगर कोई चीज है तो वो आपकी खाल है, इंसानी खाल सबसे ज्यादा भारी होती है, 5 किलोग्राम की खाल होती है, और सेकंड नंबर पर इंसान के जिस्म में सबसे भारी अंग, सबसे भारी अज्व, सबसे भारी अजो, वो लीवर है, लीवर है, जिगर है, 1.5 किलोग्राम की बाकायदा जिगर 1.5 किलोग्राम का होता है, उसके बाद फिर लंग्स का नंबर आता है, फेफड़े का नंबर आता है। अल्लाह ने ये छोटी छोटी चीज़ें बनाई हैं बदन में, मगर कितनी काम की हैं। किडनी, आपका गुर्दा कितना छोटा है, 4 इंच लंबाई है गुर्दे की, 171 ग्राम वजन है गुर्दे का, और काम कितना ज़बरदस्त कर रहा है, हर रोज़ ये गुर्दा अल्लाह के हुक्म से 146 लीटर खून को फिल्टर कर रहा है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अभी पेशाब बंद हो जाए, ये पेशाब बनाता है 2.25 लीटर पर डे, 2.25 लीटर एक दिन में, 2.25 लीटर पेशाब बना रहा है आपका गुर्दा। हमें एहसास भी नहीं होता कि बैतुल खला जाने की दुआ पढ़ने तो निकलने की दुआ पढ़ने, पेशाब अगर बंद हो जाए तो बंदा बिल्कुल बदहवास हो जाएगा और कहेगा डॉक्टर साहब मेरा खेत खलियान ले लीजिए, मेरी दुकान ले लीजिए, मेरी जिंदगी का सारा सामान ले लीजिए, मेरा पेशाब उतार दीजिए, मेरा पेशाब उतार दीजिए। बादशाह शाहजहां का पेशाब बंद हो गया था, बादशाह शाहजहां का पेशाब बंद हो गया था, बड़े बड़े तबीब थे, बड़े बड़े हकीम थे। मैं अर्ज कर दूं आपसे, अल्लाह के कुरान मजीद बार बार आवाज लगाता, जरा अपनी पैदाइश पे गौर करो, वफी अनफुसिकुम, अपनी पैदाइश पे, अपनी वलादत पे, अपनी बनावट पे, आजाए जिस्मानी पे गौर तो करो। साइंस इतनी तरक्की करने के बावजूद ये बता नहीं सकी कि बच्चा दुनिया में आता है तो रोता हुआ क्यों आता है। इतनी टेक्नोलॉजी इतनी राइज कर चुकी है, टेक्नोलॉजी साइंस अपने उरूज के बुलंद तरीन मकाम से गुजर रही है, उसके बावजूद बता नहीं सकी इस आसमान के अलावा और कितने आसमान हैं। आप पूछिए जर्मनी के स्कॉलर से, हाउ मेनी स्काईज इन द वर्ल्ड, अल्लाह हैज क्रिएटेड, अल्लाह ने कितने आसमान बनाए, उसका इल्म है ही नहीं दूसरे आसमान के बारे में, तीसरे आसमान के बारे में क्या बताएगा, चौथे आसमान के बारे में क्या बताएगा, सातवें आसमान के बारे में क्या बताएगा। उसके पास कुरान नहीं है, उसके पास ईमान नहीं है, उसके पास नबी का बयान नहीं है। जिस बात को आज की तरक्की याफ्ता साइंस बता नहीं सकती थी, उस बात को मदीने वाले आका ने 1500 साल पहले बता दिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशा अल्लाह। 7 skies in the world Allah has created, अल्लाह ने 7 आसमान बनाए। मोबाइल बनाने वाला कितना काबिल आदमी था, कितना काबिल था, कितना क्वालिफाइड था, कितना बड़ा दानिश्वर था, कितना ज़हीन था, कितना फहीम था, कितना अकील था, सबके माने अकलमंद थे, ज़हीन फहीम अकील। आज तो नाम भी ऐसे ऐसे रखते हैं गैर शरई गैर इस्लामी, ना उलमाए कराम से कोई रहनुमाई, ना इमाम साहब से कुछ पूछना, ना मुफ्ती साहब से कोई मशवरा, नाम रख दिया, नाम रख दिया, जबकि वो लफ्ज भी नहीं है, नाम तो छोड़िए, अहान अहान, लखनऊ में एक नाम मैंने सुना अहान, मैंने अर्ज किया अहान, कोई बाप अपने बेटे को बेइज्जत कहेगा, कोई बाप अपने बेटे को जलील कहेगा। अरे जुमे के खुतबे में हर जुमे को तुम सुनते हो इमाम साहब क्या कहते, मान अहान सुल्तान, जिसने अपने सुल्तान की बेइज्जती की। जब बाप अपने बेटे को अहान पुकारेगा, नया नाम, नए होड़ लगी है नए नाम की, चाहे वो गंदा हो, बेमानी हो, बेमकसद। लाइबा, लाइबा के क्या माने हुए, अभी एक मुफ्ती ने इसके ऊपर वजाहत की, लाइबा के माने तवायफ क्या होते हैं, लाइबा लाइबा लहू व लाइब। मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह ने 1974 में टेलीविजन जब आया था तो लहू व लाइब से बाकायदा ताबीर किया था कि लहू व लाइब में शुमार है इसका।
कीमती वक्त जाया कर देने वाला। एक बाप अपनी बेटी को लाइबा पुकार रहा है, जब लफ्ज के माने नहीं मालूम, अरबी जुबान का इल्म नहीं, जुमला इस्मिया क्या है, जुमला फेलिया क्या है, इस्म की कितनी किस्में हैं, अफाल की किस्में कितनी किस्में हैं, हमें जब माने नहीं मालूम, लुगत का इल्म नहीं है, एक एक लफ्ज के 22-22 माने होते हैं। मुफ्ती आजम हिंदुस्तान मुफ्ती किफायतुल्लाह शाहजहांपुरी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका इंतकाल 1952 में हुआ, वो फरमाते थे अरबी जुबान का एक लफ्ज लेके आ जाओ मेरे पास, अरबी जुबान का एक लफ्ज लेके आ जाओ, और अगर मैं उसके 22 माने करके ना बताऊं तो मेरी अरबी दानी का इनकार कर देना। 22 माने अगर ना करूं, मुफ्ती किफायतुल्लाह शाहजहांपुरी रहमतुल्लाह की अरबी दानी थी। ये मैं 20वीं, मैं सहाबाए कराम की बात नहीं कर रहा हूं, मैं 20वीं सदी के आलिम दीन की बात कर रहा हूं। उनके इल्म की गहराई, उनकी निगाह लुगात पर कितनी गहरी थी। बच्चे का नाम रख दिया अनीला, भोपाल गया तो स्टेज पर पर्चा आया, नाज़िम जलसा ने पर्चा भेजा, हजरत यहाँ अनीला नाम बहुत चल रहा है। हमने कहा अनीला, उनकी अम्मा होंगी जमीला और उनकी बहन का नाम होगा शकीला, उनके घर का रंग होगा पीला, अपनी बच्ची का नाम रख दिया अनीला। आयत कुरान मजीद की जो आयत होती है, बच्चियों का नाम आयत रख दिया। ड्रामों के जरिए से, सीरियल के जरिए से, नाटकों के जरिए से, ये ड्रामे बनाने वाले मुफ्ती हैं क्या, पिक्चर बनाने वाले आलिम हैं क्या, उन बिचारों को क्या खबर, वो तो प्रोफेशनल हैं, कारोबारी हैं। आयत अल्लाह की आयत, अल्लाह की निशानी, कुरान मजीद की तिलावत की तौफीक ना हुई, कुरान की आयतों को याद करने की तौफीक ना हुई, वो ये बेचारे बच्चे मदरसे के याद करें तो करें, और हमारे घर में बच्चियों के नाम आयत आयत रख दिया। मैंने कहा लड़के का नाम हो, अब की लड़का पैदा हो तो उसका नाम रुकू रख दीजिएगा, जब आयत हो सकता है तो रुकू हो सकता है। और की लड़की का नाम रखा जन्नत, जन्नत जन्नत, तमाम अंबिया कराम की आरज़ू जन्नत में दाखला हो जाए, सारी इबादतों का समरा अल्लाह की रजा नसीब हो जाए, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनूदी नसीब हो जाए, उसका बदला जन्नत है। और बच्ची का नाम रख दिया जन्नत, और जब बच्ची थोड़ी होशमंद हुई, इसने कोई गलती की, शीशा शीशे का गिलास टूट गया कुछ, अरे कमीनी जन्नत ने शीशे का गिलास तोड़ा है, जन्नत को कमीनी मुंह से कहा, देखा आपने ऐसे नाम हम क्यों रखे जिससे के तौहीन लाजिम आए। इंटरनेट पे कौन बैठा हुआ है, कौन उन नामों को मुरतब कर रहा है, हमारे उलमाए कराम या मुफ्तियाने दीन क्या माने, फरिया फरिया नाम रख दिया। जब पूछा फरिया के माने, कहने हजरत ये तो कुरान मजीद में, उन मुफ्ती साहब ने पूछा कह रहे भाई ये फरिया कैसे रखा, कहने लगे कुरान मजीद में, कहने लगे कुरान मजीद में माने देखे क्या है, सैयदा बी मरियम रजी अल्लाह तआला अन्हा को अल्लाह ने अपनी कुदरत कामिला से वालिदा बनाया, जिब्रील अमीन को भेजा, 16 सिपारे में वाकया मौजूद है, जिब्रील अमीन ने हजरत बी मरियम रजी अल्लाह तआला अन्हा के सीनाए मुबारका पर या नाफ के ऊपर दम कर दिया, फूक दिया, फानफुखू फूक दिया, ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से पैदा हो गए, और जब कौम में गए तो कौम ने ये बात की, लक़द जिती शैअन फरिया, लक़द जिती शैअन फरिया, ए मरियम तुम्हारी शादी नहीं हुई, तुम्हारा निकाह नहीं हुआ, ये हाथ में बच्चा कैसे, उन लोगों ने ये बात फरिया, अपनी बच्ची का आदमी नाम रखे हुए है फरिया, गौर फरमाइए। फिर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया ऐ मरियम तुम आप खामोशी का रोजा रख लीजिए, बेबोल का रोजा रख लीजिए, 3 दिन तक बोली, थलाथा अय्यामिन इल्ला रमजा, बी मरियम रजी अल्लाह अन्हा ने 3 दिन रोजा रखा, बेबोल का रोजा रखा, अल्लाह ने फरमाया ऐ मरियम तुम्हारी पाक दामनी हम बयान करेंगे, तुम्हारी पाक दामनी हम बयान करेंगे, हजरत जनाब ईसा अलैहिस्सलाम को कुव्वत गोयाई बख्श दी, दूध में दूध पीने वाले बच्चे हैं, पालने में हैं, गोद में हैं, और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मासूम से हैं, मासूम से हैं, बिल्कुल चंद रोज के हैं, और अपनी जुबान से कह रहे हैं इन्नी अब्दुल्लाह इन्नी अब्दुल्लाह, ऐ मेरी माँ पे इल्जाम लगाने वाले लोगों मेरी माँ को बच्चरन मत कहना, मेरी माँ ने एक पैगंबर को पैदा किया है, एक रसूल को पैदा किया, इन्नी अब्दुल्लाह मैं अल्लाह का बंदा हूँ, वजालनी नबिया अल्लाह ने मुझको नबी बनाया है, अल्लाह ने मुझको नबी बनाया है। ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी वालिदा की पाक दामनी बयान की और अल्लाह ने बयान करवाई, तो नाम सोच समझ कर रखे जाते हैं। जन्नत ये नाम अगर राइज होते तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले अपनी बेटियों के नाम रखते, नबी की किसी बेटी का नाम आयत है, नबी की किसी बेटी का नाम जन्नत है, गौर कीजिए
नबी की किसी बेटी का नाम जन्नत, चार बेटियां हैं, बड़ी बेटी का नाम बीबी ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा, और सुभान अल्लाह कहिए अहले बैत सुभान अल्लाह अहले बैत रसूल का तज़किरा आ रहा है। मैं अर्ज करता हूं आपसे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी बेटी का नाम बीबी ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा, हमारे नबी की दूसरी बेटी का नाम सैयदा बीबी रुक़य्या रज़ियल्लाहु अन्हा, हमारे नबी की तीसरी बेटी का नाम सैयदा बीबी उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हा, हमारे नबी की चौथी बेटी का नाम खातून जन्नत सैयदा बीबी फातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीन नवासियां हुई, बड़ी नवासी का नाम सैयदा बीबी उमामा रज़ियल्लाहु अन्हा, हमारे नबी की दूसरी नवासी का नाम सैयदा बीबी ज़ैनब बिनते अली रज़ियल्लाहु अन्हा, हमारे नबी की तीसरी नवासी का नाम सैयदा बीबी ज़ैनब बिनते अली रज़ियल्लाहु अन्हा, तीसरी नवासी का नाम सैयदा बीबी उम्मे कुलसूम बिनते अली रज़ियल्लाहु अन्हा, हमारे नबी के तीन जन्नती शहजादे हुए, हमारे नबी के तीन नहीं जब तक ये सुभान अल्लाह नहीं कहेंगे अहले बैत रसूल का सुभान अल्लाह। अरे भाई आप लोग ही बोले सुभान अल्लाह। हमारे नबी के तीन जन्नती शहजादे हुए, हमारे नबी के तीन जन्नती साहबजादे हुए, बड़े बेटे का नाम हजरत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु, दूसरे बेटे का नाम हजरत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु, तीसरे बेटे का नाम जनाब हजरत इब्राहिम रज़ियल्लाहु अन्हु, हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पांच नवासे हुए, बड़े नवासे का नाम हजरत अली ज़ैनबी रज़ियल्लाहु अन्हु, दूसरे नवासे का नाम हजरत अब्दुल्ला बिन उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, तीसरे नवासे का नाम हजरत अब्दुल रहमान बिन उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, चौथे नवासे का नाम सैयदना हजरत हसन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हु, पांचवे नवासे का नाम शहीद करबला नवासे मुस्तफ़ा सैयदना हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु, सुभान अल्लाह। हमारे नबी की 11 बीवियां, हमारे नबी के वालिद का नाम वहब है, हमारे नबी के वालिद का नाम वहब है, हमारे नबी की नानी का नाम बर्रा है, हमारे नबी ने उलमाए कराम की शान में क्या फरमाया, इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा नबियों के वारिस हैं। बताओ पांच वक्त की नमाजों में जो फराइज हैं, सात फराइज जो बाहर के और सात फराइज अंदर के, ये किसने बताया आपको? उलमा ने बताया। बेशक आप हदीसे रसूल से नमाज के फराइज नहीं निकाल सकते। नमाज में सुन्नतें कितनी? 51। ये किसने खबर दी? ये किसने लिखा फतवे की किताबों में? हाँ, फतवे के ऊपर याद आया मौलाना, मुफ्ती ना लगाइए मेरे साथ, हम मुफ्ती नहीं हैं। बगैर तहकीक के वो इश्तिहार में शाया कर दिया गया और शरई एतबार से लाजिम था कि हम इसकी वजाहत करें इस मकाम पर, वरना पुरसिश होती अल्लाह ताला क्या ए कफील अशरफ, तूने अपने नाम से पहले मुफ्ती तूने सुना? बेशक तूने इसको पसंद नहीं किया, ना तूने लिखवाया, ना कुछ कहा, ना तूने इसको पसंद किया, ना राजी हुआ, लेकिन तुमने इसकी वजाहत क्यों नहीं की? ये सवाल हो सकता है मुझसे मैदाने महशर में। बेशक इसलिए आखिरत पहले सोचा कीजिए, आखिरत पहले सोचा कीजिए। वहां मेराज साहब ने जब जलसे का इंतजाम किया था, इन्होंने माशाल्लाह किराए की शक्ल में 10,000 रुपए भेजे थे, और उसके बाद मैंने अर्ज किया कि जब भी इनका फोन आए तो ये हमसे ना कहें, हम ही पहले ये मैदान महशर तक गवाही देंगे, ये मैदान कयामत तक गवाही देंगे। कि मैं खुद कहता था, अरे मौलाना आपकी अमानत रखी है, और ये कहते थे अरे हजरत आपकी खैरियत के लिए फोन किया, हालात सही हैं, सब कुछ ठीक ठाक है, उसकी बात क्यों कर रहे हैं? मैंने अर्ज करना मेरा पसीना बहा नहीं, मेरा सफर हुआ नहीं, वो पैसे मेरे लिए जायज नहीं है, वो पैसे मेरे लिए हलाल नहीं है, आपको इसकी बरकतें मिलती हैं। जिस कदर दयानत होगी, जिस कदर अमानत होगी, जिस कदर आपके मामलात में सफाई और पाकीजगी होगी, हम आपसे कह दें 500 मरतबा अस्तगफार पढ़िए और हम ना पढ़ें, आपसे हम कहें कि कम से कम 20 तस्बीहात का वीर्द हो और हम ना करें, इन्होंने मुझे क्या करते पाया बताइए? इतनी देर वहां अभी मेरे मामलात बाकी हैं, ये कब से मुझे देख रहे हैं वहां सब सारे अहबाब, मुझे क्या करते देख रहे हैं? मेरे मामलात बाकी हैं, हम आपसे तो कह दें या हफीजु या हफीजु या हफीजु, अल्लाह की हिफाजत के लिए या हफीजु की एक तस्बीह पढ़िए और हम ना पढ़ें, आपसे कह दें या सलामू पढ़िए, ऐ सलामती देने वाले, हम ना पढ़ें, तासीर होगी? असर होगा? नहीं। इकबाल ने कहा अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है। बेशक ये खाकी अपनी, हमारे अकाबिर का अमल था, हमारे अकाबिर का तकवा था, परहेजगारी थी। मां ज़करिया रहमतुल्लाही अली को जब दस्तखत करना होता था, खत लिखना होता था अपने किसी अजीज अकारीब को, मदरसे के कलम से दस्तखत नहीं करते थे, नहीं ये मदरसे का कलम है इससे हम दस्तखत नहीं कर सकते हैं,
ये तहारा चाहिए, ये तकवा परहेजगारी चाहिए। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अगर किसी को कर्ज देते थे, आज जिसको हम कर्ज देते हैं, हम चाहते हैं जब तक ये कर्ज ना अदा कर दे उस वक्त तक ये मेरी खूब खातिर मदारात करे, हमारी दावतें करे, हमारा अदब एहतराम करे, हमसे डर के चले, हमसे बाकायदा दुबक के रहे, तोबा तोबा अस्तगफिरुल्लाह। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अगर किसी को कर्ज देते थे तो जब तक उसका कर्ज अदा नहीं हो जाता था उसके मकान के साये में खड़े नहीं होते थे, उसके मकान के साये में खड़े नहीं होते थे कि कहीं सूद ना हो जाए, कहीं सूद ना हो जाए। वहल्लल्लाहुल बैअ वहर्रमर रिबा, अल्लाह ने सूद को हराम करार दिया है, अल्लाह और उसके रसूल से जंग का ऐलान है। सूद के पैसों का खाना, सूद के पैसों का हिसाब लिखना, सूद का देना हराम, सूद का लेना हराम, सूदी ब्याज का हिसाब किताब रखना हराम है। वहल्लल्लाहुल बैअ वहर्रमर रिबा, अल्लाह ने तिजारत को हलाल फरमाया। 7 करोड़ रुपए की तिजारत थी दामाद मुस्तफा उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु की। कितनी? 7 करोड़ रुपए की तिजारत थी। मैं अर्ज कर दूं आपसे, मैं अर्ज कर रहा था तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 बीवियां। लॉकडाउन हम लोग ने पूरा इसी गुजार दिया। लॉकडाउन में अल्लाह ने मौका बख्शा था, सारा कारोबार बंद था, बाजार बंद थे, मार्केट बंद थी, शादी ब्याह बंद था, वलीमा बंद था, अकीका बंद था, आना जाना बंद था, स्कूल बंद थे, मदारिस बंद थे, मदरसे बंद थे, कॉलेज बंद थे, यूनिवर्सिटी बंद थी। हम इस मौके पे इसका फायदा उठा सकते थे। जो लोग बचपन में कुरान मजीद नहीं पढ़ पाए, किसी वजह से नादरा नहीं पढ़ पाए, वो लॉकडाउन के जमाने में मदरसे के हाफिज को लगाकर कुरान मजीद का नादरा पढ़ सकते थे कि नहीं? जिनकी पिछली जिंदगी की कजा नमाजें हैं, वो लॉकडाउन के जमाने में अपनी पिछली जिंदगी की कजा नमाजें उतार सकते थे कि नहीं? जिन लोगों ने सीरत रसूल नहीं पढ़ी थी, वो लॉकडाउन के जमाने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ सकते थे, नमाज की सुन्नतों के बारे में मालूम कर सकते थे। गुस्ल में 14 सुन्नतें हैं, जुमे वाले दिन सिर्फ जुमे के गुस्ल में 14 सुन्नतें, सिर्फ जुमे के गुस्ल, क्योंकि जुमे का गुस्ल सुन्नती गुस्ल है। हफ्ते में एक गुस्ल है जो सुन्नती है, कौन सा? जुमे का गुस्ल, उसमें 14 सुन्नतें। आज जो आप नहाए हैं ये गुस्ले मबाह है, गुस्ले जायज है, गुस्ले मबाह है, गुस्ले जायज है। पसीना निकला तो नहा लिए, थकन उतारने के लिए नहा लिए, बदन को ताजगी देने के लिए नहा लिए है, लेकिन गुस्ले सुन्नती नहीं कहलाएगा, यह गुस्ले मसनून नहीं कहलाएगा। गुस्ले मसनून जुमे ही के दिन होगा, उसमें 14 सुन्नतें होती हैं, खुतबे में 16 सुन्नतें होती हैं, नमाज में 51 सुन्नतें होती हैं, वुजू में 18 सुन्नतें होती हैं। हमने कुछ नहीं पढ़ा लॉकडाउन में, वबा के दिन, आजमाइश के दिन, बला के दिन, बीमारी के दिन, आजमाइश और इम्तिहान के दिन, सब मोबाइल पर लूडो खेल खेल के गुजार दिए। पूरा लॉकडाउन मोबाइल पर कैरम बोर्ड खेल खेल के गुजार दिया। पूरा लॉकडाउन हमने पतंगबाजी में गुजार दिया। हर शख्स अपनी छत के ऊपर पतंग उड़ाने में मशगूल है, वक्त काट रहा है। भला के दिनों में तो अपने रब को याद किया जाता है, इब्तिला और आजमाइश और इम्तिहान के दिनों में अपने गुनाहों से तौबा की जाती है। हम खूब कसरत से इस्तिग़फ़ार कर सकते थे, अपने रब को मना सकते थे कि हमने पढ़ा, कि हमने कुरान मजीद की तिलावत की। इस्तिग़फ़ार, इस्तिग़फ़ार कहा कीजिए, अस्तग़फ़ार नहीं, इस्तिग़फ़ार। जब किसी को तालीम देंगे तो कहेंगे भाई इस्तिग़फ़ार पढ़िए, इस्तिग़फ़ार किया कीजिए, भाई ये इस्तिग़फ़ार का मौका है। और जब पढ़ेंगे तो अस्तग़फ़िरुल्लाह कह के पढ़ेंगे, अलिफ़ ज़बर लगा के पढ़ेंगे। ऐसी तर्जुमा ना, ना तर्जुमा नहीं, तर्जमा। सही लफ्ज़ क्या है? तर्जमा, तर्जमा, तर्जुमा नहीं, तर्जमा कहिएगा। वजू नहीं, बिल्कुल नहीं, वजू ना कहिएगा। वजू, वाव पे पेश, वाव पे पेश, वाव मज़मूम है, वाव पे ज़म्मा है। अरब हजरत जबर जेर पेश नहीं जानते, अलिफ जबरा, अलिफ जेरी, अलिफ पेशू नहीं जानते, अलिफ फतहा, अलिफ कसरा, अलिफ जम्मा, उ अलिफ ऐसी, अरब के शुयूख ऐसी पढ़ते, अलिफ फतहा आ, अलिफ जम्मा, उ अलिफ कसरा ई, वो अलिफ जबर जेर पेश क्यों बोलेंगे? फारसी लफ्ज है, फारसी लफ्ज के माने वो क्या जानेंगे? मैं अर्ज कर दूं आपसे, ऐसी वजू, वजू कहा जाए। वजू तो उस लोटे को बोलते हैं जिसमें पानी होता है, जिसमें वुजू का पानी होता है। जग में पानी है तो जग वजू कहलाएगा, बदनी में पानी है तो बदनी वजू कहलाएगी। और वुजू, वुजू वो अमल है जो आप धोते हैं, चेहरा धोते हैं, हाथ धोते हैं, सर का मसा करते हैं और पैर धोते हैं बाकायदा। बेशक अभी पीर तरीकत सूफी दौरा इज्जत माँ वाली जनाब, हमारे मुखलिसो करम फरमा, मोहसिनो करम फरमा,
इज्जत नाब आली जनाब हजरत मौलाना अहमद नसर बनारसी साहब दामद बरकात हूँ सर सैद राज के बाद मुलाकात हुई। बहुत इजलास हुए माशाल्लाह साथ साथ झारखंड बिहार बंगाल गालिबन उड़ीसा भी सब कहीं आज मुलाकात हुई। मैंने हजरत की खैरियत भी दरियाफ्त की। बहुत हिम्मत करके अब सफर करते हैं। अल्लाह ताला उन दराज फरमाए, अल्लाह ताला उनको भी सेहत और शिफा नसीब फरमाए। हमें आपको सबको अल्लाह ताला अपने फजल व करम से सेहत याब रखे, हर बला हर मुसीबत से महफूज और मामून फरमाए। मैं अर्ज कर रहा था आपसे, अगर आपसे कोई सवाल कर बैठे के बताओ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने काबा की तरफ रुख करके नमाज कब पढ़ी, पहली नमाज कब पढ़ी, क्या जवाब देंगे हम, क्या जवाब देंगे? शाबान के महीने सबसे बड़ा वाकया पेश आया था, मेराज शरीफ में रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने नबियों की इमामत फरमाई, अल्लामा अनवर शाह रहमतुल्लाही तआला अलैहि ने बाकायदा तौर पर इसी चीज को नोट फरमाया कि नबियों की इमामत हमारे आका ने फरमाई। इमामुल अंबिया हमारे नबी, इमामुल अंबिया हमारे नबी हैं। अब शान रसूल में सुभान अल्लाह कह दीजिएगा, इमामुल अंबिया हमारे नबी, और नबी की शान में अल्फाज अल्लाह ताला कयामत तक बयान कराता जाएगा, ये वादा है अल्लाह ताला का। वरफअना लका ज़िक्रक, ऐ नबी हमने आपके लिए आपका जिक्र बुलंद कर दिया है, ऐ नबी हमने आपके लिए आपका जिक्र बुलंद कर दिया। मैं अर्ज कर दूँ आपसे, सैयदुल अंबिया हमारे नबी, इमामुल अंबिया हमारे नबी, सैयदुल अंबिया हमारे नबी, सैयदुल औलिया हमारे नबी, सैयदुल अतकिया हमारे नबी, सैयदुल अतकिया हमारे नबी, जब तक सुभान अल्लाह नहीं कहिएगा मौजू बदलेगा नहीं। सैयदुल अतकिया हमारे नबी, सैयदुल असफिया हमारे नबी, सैयदुल असफिया हमारे नबी, मदनी आका, जब तक ये सुभान अल्लाह नहीं कहेंगे मौजू बदलेगा नहीं। मैं अर्ज कर दूं सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, आप लोग भी बोले सुभान अल्लाह, जग जाएं। जब तक सुभान अल्लाह आपका आएगा नहीं हम मौजू बदलेंगे नहीं। सैयदुल अंबिया हमारे नबी, अल्लाह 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 सैयदुल असफिया हमारे नबी, सैयदुल अतकिया हमारे नबी, सुभान अल्लाह हमारे नबी, मदनी आका हमारे नबी, शमसुज जुहा हमारे नबी, बदरुद दुजा हमारे नबी, नूरुल हुदा हमारे नबी, कहफुल वरा हमारे नबी, रौनक मक्का हमारे नबी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हमारे नबी, बरकत मदीना हमारे नबी, जीनत तैयबा हमारे नबी, जीनत तैयबा हमारे नबी, सदाकत का नमूना हमारे नबी, सदाकत का नमूना हमारे नबी, शराफत का आईना हमारे नबी, शराफत का आईना हमारे नबी, शराफत का आईना हमारे नबी, खदीजा हमारे नबी, खदीजा हमारे नबी, महबूब आयशा हमारे नबी, सरताज सफिया हमारे नबी, सरताज सफिया हमारे नबी, वालिद फातिमा हमारे नबी, वालिद फातिमा हमारे नबी, शहीद करबला हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु के नाना हमारे नबी, मोहसिन इंसानियत हमारे नबी, नबीउर रहमत। नहीं ये इम्तिहान ले रहे हैं तब इम्तिहान। नारे तकबीर, अजमत मुस्तफा, अजमत मुस्तफा, हजरत मौलाना कफील अशरफ साहब चतुर्वेदी। क्या कहूँ किसको कहूँ, दिल मेरा मदहोश है, आगे वाला सो रहा है पीछे वाला बेहोश है। अल्लाह मोहसिन इंसानियत, मोहसिन इंसानियत हमारे नबी, नबीउर रहमत हमारे नबी, साहिब शरीयत हमारे नबी, रौनक जन्नत हमारे नबी, पैकर शफकत हमारे नबी, आफताब नबूवत हमारे नबी, आफताब नबूवत हमारे नबी, महताब रिसालत हमारे नबी, हमारे नबी, मरकज मोहब्बत हमारे नबी, मंबाए उल्फत हमारे नबी, मरकज मोहब्बत हमारे नबी, मंबाए उल्फत हमारे नबी, सरकार दो आलम हमारे नबी, सरकार दो आलम हमारे नबी, सरकार दो आलम हमारे नबी, नबी मुकर्रम हमारे नबी, रसूल मुअज्जम हमारे नबी, नबी मुकर्रम हमारे नबी, रसूल मुअज्जम हमारे नबी, आका नामदार हमारे नबी, मदीना ताजदार हमारे नबी, पैगंबरों के सरदार हमारे नबी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हमारे नबी, रसूल बावकार हमारे नबी, गरीबों के गमगुसार हमारे नबी, गरीबों के गमगुसार हमारे नबी, गरीबों के गमगुसार हमारे नबी, यतीमों के दिलदार हमारे नबी, यतीमों के दिलदार हमारे नबी, नबीउर रहमत मुहसिन इंसानियत रहमतुल आलमीन हमारे नबी, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी, शफीउल मुदनिबीन हमारे नबी, सैयदुल मुरसलीन हमारे नबी, सैयदुल अव्वलीन हमारे नबी, सैयदुल आखिरीन हमारे नबी, सैयदुल आखिरीन हमारे नबी, सैयदुल आखिरीन हमारे नबी, खातमुन नबियीन हमारे नबी, सैयदुल मुहद्दिसीन हमारे नबी, सैयदुल मुफस्सिरीन हमारे नबी, सैयदुल मुफस्सिरीन हमारे नबी, शाफिए महशर हमारे नबी, साकिए कौसर हमारे नबी, शाफिए महशर हमारे नबी, साकिए कौसर हमारे नबी, सैयदुल बशर हमारे नबी, सैयदुल बशर हमारे नबी, और बीबी आयशा के दिलबर हमारे नबी। नारे तकबीर, अजमत अंबिया जिंदाबाद, अजमत मुस्तफा, अजमत मुस्तफा, हजरत मौलाना कफील अशरफ साहब चतुर्वेदी। अल्लाह ये दारुल देवबंद 160 साल पहले जिन्होंने दारुल देवबंद की बुनियाद डाली,
आबे हयात नामी किताब में नबी का तस्किरा फरमाया कि नबी जिंदा, नबी की जात जिंदा, बेशक नबी का बदन जिंदा, नबी का जसद अतहर जिंदा, नबी का दीन जिंदा, नबी की शरीयत जिंदा। मैं अर्ज कर दूं आपसे, इन अलंबियाउन कासिम नानौती हदीस लेके आए और उन्होंने नकल फरमाया अल्लामा बैहकी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि से, इन अलंबिया अहयाउन फी कुबूरिहिम, अंबिया सब के सब जिंदा हैं, अंबिया सब के सब जिंदा हैं, कहां फी कुबूरिहिम अपनी अपनी कब्रों में। क्या कर रहे हैं अंबिया कराम अपनी अपनी कब्रों में क्या कर रहे हैं? मदीने वाले आका ने इसका पता बता दिया, युसल्लूना, हर नबी अपनी कब्र में अल्लाह की बारगाह में नमाजें अदा कर रहा है, हर नबी अपनी कब्र में नमाजें अदा कर रहा है। तो नबी के अहकाम और हैं, उम्मती के अहकाम और हैं। उम्मतियों पे 5 वक्त की नमाजें फर्ज, नबी पे 6 वक्त की नमाजें फर्ज होती है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, नबी पे नमाज फर्ज होती है। उम्मती का इंतकाल होगा तो उसको बाकायदा गुस्ल दिया जाएगा, कपड़े उतारे जाएंगे, मगर जब अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से बाकायदा रवाना होंगे जन्नतुल फिरदाउस की तरफ, तो कपड़ों समेत गुस्ल दिया जाए। अल्लाह, और ऐसे ही किया दामाद मुस्तफा हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने, रोते गए या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको अल्लाह ने कितना पाक बनाया, कितना तय्यिब बनाया। अभी मैंने अर्ज नहीं किया, हजरत बशीर हमारे नबी, हजरत नजीर हमारे नबी, हजरत बशीर हमारे नबी, हजरत नजीर हमारे नबी, हजरत तय्यब हमारे नबी, हजरत तय्यब हमारे नबी। तय्यब और होता है, तय्यब और होता है, नबी और होता है, रसूल और होता है, हदीस और होती है, कुरान और होता है, वजू और होता है, वजू और होता है, आलिम और होता है, मुफ्ती और होता है, तय्यब और होता है, तय्यब और होता है, कासिम हजरत कासिम हमारे नबी, हजरत तय्यब हमारे नबी, हजरत हर हमारे नबी, हजरत हबीब हमारे नबी, हजरत करीब हमारे नबी, हजरत तासीन हमारे नबी, हजरत यासीन हमारे। नारे तकबीर, सर्वकफ सर्वबुलंद देवबंद देवबंद, सर्वकफ सर्वबुलंद देवबंद देवबंद, सर्वकफ सर्वबुलंद देवबंद देवबंद, यह है इश्क़े मुस्तफा। अल्लाह, अभी मैंने अर्ज किया था कि हमारे रफीक़े मुकर्रम नक़ीबे इजलास अरसा दराज के बाद उनकी अदबी निज़ामत से लुत्फ़अंदोज़ हुए हज़रत मौलाना तनवीर ज़की साहब मद्दज़िल उलारी। ये मौरिख़े इस्लाम कहते हैं, चूँकि वो तहरीरी एजाज़ जो दारुलूम की तरफ से आता हुआ था खाकसार हकीर व फ़कीर को, वो इनके जहन में रहता है माशाअल्लाह। मैं अर्ज़ कर दूँ, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक़ दे कि हम आप सब हज़रात का यकीन कायम रखें, जो बात कहें वो तहक़ीक के मेयार पर मुकम्मल उतरे बाकायदा। मैं अर्ज़ कर दूँ आपसे, मैं अर्ज़ कर रहा था आपसे, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम और हैं। नबी की नमाज जनाजा में कोई इमाम बन नहीं सकता है। एक साहब ने पूछा था कि नमाज जनाजा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसने पढ़ाई? मैंने अर्ज किया, कोई नहीं पढ़ा सकता था नबी की नमाज जनाजा, कोई नहीं पढ़ा सकता था। फतावा दारुलूम देवबंद उठा के देखिए, मुफ्ती अजीजुर रहमान उस्मानी रहमतुल्लाहि अलैहि ने फतावा दारुलूम देवबंद में फतवा लिखा है, व नबीउल्लाह हय्युन, अल्लाह के नबी जिंदा हैं और जिंदा की नमाज जनाजा नहीं पढ़ाई। नारे तकबीर, देख लो इश्क मुस्तफा, देख लो इश्क मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाए देवबंद को बुजुर्गाने दीन से जो इश्क जो शगफ है, इसलिए मैं अपने जो रफका उलमा हैं उनसे अर्ज किया करता हूँ। आज रास्ते में दौरान सफर मद्दाह खैरुल अनाम शायर इस्लाम रफीक मुकर्रम अजीजम फारूक दिलकश मियां से गुफ्तगू कर रहा था मैं। बुजुर्गाने दीन का तस्करा जरूर कर देना चाहिए, बेशक, वरना आदमी समझता है कि बुजुर्गाने दीन से कोई ताल्लुक नहीं है, और ताल्लुक ऐसा है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, दारुलूम देवबंद के दरबान से लेके दारुलूम देवबंद के मुहतमिम तक कोई ऐसा है ही नहीं जिसका हाथ अपने पीर मुर्शिद के हाथ में ना। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अकीदे देवबंदियत का मुस्तहकम मुदल्लल इश्क नबी है। मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह के पीर मुर्शिद मौलाना अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह हैं कि नहीं है? हकीम उल उम्मत मौलाना शबली थानवी अल हनफी नक्शबंदी, जिनका इंतकाल 1943 में हुआ, उनके पीरो मुर्शिद हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह हैं कि नहीं? शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह के पीरो मुर्शिद हजरत शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन रहमतुल्लाह अलैह हैं कि नहीं? बेशक। मुफ्ती महमूद हसन गंगोही रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, तवस्सुल और वसीला
हमारे नकाबिर से ज्यादा कोई वसीले का इस्तेमाल करेगा? अरे नबी का वसीला तो वसीला आजम है, नबी का वसीला तो नबियों को भी हासिल होगा। मैं आज कहूं कासिम नानौतवी की तहकीक है, तमाम नबियों की नबूवतें नबूवतें बिल अर्ज हैं कि तमाम नबियों को नबूवतें नबी के सदके में मिली। तवज्जो तवज्जो तवज्जो, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। कासिम नानौतवी ने अकीदे की बात लिखी, तमाम 1,23,999 अंबिया मुरसलीन की नबूवतें नबूवतें बिल अर्ज है, यानी उन नबियों को नबूवतें हमारे आका के सदके में मिली। और हमारे आका की नबूवत नबूवत जाती है, नबूवत जाती है। नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, अल्लाह। तो नबी का वसीला आजम तो सबसे आला है। मुफ्ती महमूद हसन गंगोही रहमतुल्लाह अलैह ने फतावा महमूदिया में बुजुर्गाने दीन औलियाए कामिलीन का वसीला लिखा है, बेशक वालिदैन का वसीला लिखा है। वालिदैन अगर नेक दीनदारों का वसीला लगाया जाएगा, दीनदारों का मैं अर्ज कर रहा था आपसे, तो नबी व नबीजुल्लाह हय्युन व युरज़क, नबी जिंदा है और उनको रिस्क दिया जाता है। मैं अर्ज कर दूं आपसे, मैं अर्ज कर दूं आपसे, तो नबी को बेमिसाल बनाया अल्लाह की जात। अच्छा, जो जात बेमिसाल होती है उसके नाम भी बहुत सारे होते हैं। अल्लाह की जात बेमिसाल है कि नहीं? अल्लाह की जात, अब शाने शाने रब्बुल जलाल बात आ गई, अल्लाह अकबर कहिएगा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब अल्लाह अकबर कहिए, अल्लाह की बात है, अल्लाह अल्लाह, खालिक भी अल्लाह, अल्लाह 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 अल्लाह, खालिक भी अल्लाह, मालिक भी अल्लाह, अल्लाह भी अल्लाह, मालिक भी अल्लाह, राजिक भी अल्लाह, अव्वल भी अल्लाह, आखिर भी अल्लाह, अव्वल भी अल्लाह। सुखाई में, सुखाई में सात हुरूफ हैं, सुखाई में सात हुरूफ हैं। तो मैंने अर्ज किया मगरिब की नमाज में रकाते भी साथ हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और खाने काबा के चक्कर भी साथ है, तो जलसा तो आपका कामयाब हो ही गया। और ये ट्यूबलाइटें, ये ट्यूबलाइटें तो 41 जल रही हैं, और जिब्रील अमीन 41वें साल ही में तशरीफ लाए थे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जलसा तो कामयाब हो ही गया। खालिक भी अल्लाह, मालिक भी अल्लाह, खालिक भी अल्लाह, मालिक भी अल्लाह, राजिक भी अल्लाह, अव्वल भी अल्लाह, आखिर भी अल्लाह, बातिन भी अल्लाह, जाहिर भी अल्लाह, हसीब भी अल्लाह, मुजीब भी अल्लाह, हसीब भी अल्लाह, मुजीब भी अल्लाह, रहीम भी अल्लाह, करीम भी अल्लाह, रहीम भी अल्लाह, करीम भी अल्लाह, अलीम भी अल्लाह, हलीम भी अल्लाह, हलीम भी अल्लाह, अल्लाह मुसव्विर भी अल्लाह, मुसव्विर भी अल्लाह, मुतकब्बिर भी अल्लाह, माजिद भी अल्लाह, वाजिद भी अल्लाह, माजिद भी अल्लाह, वाहिद भी अल्लाह, खल्लाक भी अल्लाह, रज्जाक भी अल्लाह, खल्लाक भी अल्लाह, रज्जाक भी अल्लाह, अली भी अल्लाह, वली भी अल्लाह, अली भी अल्लाह, वली भी अल्लाह, अली भी अल्लाह, वली भी अल्लाह, औला भी अल्लाह, मौला भी अल्लाह, मौला भी अल्लाह, जब कुछ नहीं था, जब कुछ नहीं था तो अल्लाह था, जब कुछ नहीं था तो अल्लाह था, और जब कुछ नहीं होगा तो अल्लाह ही होगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। यह है अकीदा दियोबंदियत का मुस्तहकम व मुदल्लल अकीदा। मेरी मौजूदगी को वो इस तरफ तस्लीम करता है। मचल के बोलिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कमंद चांद सितारों पे डाल सकता हूँ, कमंद चांद सितारों पे डाल सकता हूँ, मैं समंदरों को तहों तक खंगाल सकता हूँ। मचल के बोलो सुभान अल्लाह, कमंद चांद सितारों पे डाल सकता हूँ, मैं समंदर को तहों तक खंगाल सकता हूँ। मेरे वजूद को इंचों से नापने वाले, मैं हर चट्टान से दरिया निकाल सकता हूँ, मैं हर चट्टान से दरिया निकाल सकता हूँ। यह है अकीदे दियोबंदियत और सलफियत जो आपके सामने हमारे बड़े बेबाक और खतीब मौरिख इस्लाम चहिते हिंदुस्तान हजरत मौलाना कफील अशरफ साहब दामत बरकातुह ने बयान किया है। इन उलमा का चेहरा देखना लोगों सवाब है। एक एक किताब 70 साल जब गोता लगाते हैं तब बातें निकल के आती है, और तुम रोड पर घूम रहे हो, अल्लाह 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 अल्लाह, अर्श के फरिश्ते तरस खा रहे होंगे, खुदा की कसम तुम रोड पर घूम रहे हो, 10 लाख रुपए तुमने खर्च किया उलमा की जियारत। मेरे नबी ने फरमाया जो मेरे उलमा को देखे वो गोया मुझको देखा, तुम उलमा के चेहरे से दूर हो गए। क्या तेरी हिम्मत है? अगर ये गाने की महफिल होती तुम्हारे बच्चे भी अगले सफ में होते, तुम रोड पे घूम रहे हो, खुदा की कसम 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 है, रू नहीं है दिल में,
उलमा का चेहरा देखना। अरे रजाकार हजरत रोडों से साल तक किताबों का मुताला करते हैं, तब जाके ये बातें निकाल के देते हैं। आ जाए आपने रोला दिया, आपने आई इसलिए मजमे में। मैं दिल की अमीर गहराइयों से कहता हूँ, रात के 12 नहीं 2 बज चुके हैं, दुआ की घड़ी है, आप हजरात तौबा कीजिए अल्लाह के हुजूर में। खड़े हो जाइए सारा मजमा खड़े हो जाइए। ऐ अल्लाह आप लोग भी खड़े हो जाए आगे की तरफ आ जाइए। जो लोग बाहर में हैं उन लोगों से मैं गुजारिश कर रहा हूँ, आप आ जाइए। अब मैं भी, मेरा चेहरा भी शर्मिंदा हो रहा है, कितना मैं अल्लाह के नाम पर आपको खड़ा करूँ। ऐ अल्लाह मैं तेरे नाम पर इन बंदों को खड़ा करता हूँ, खड़ा होता है, बैठने कहता हूँ बैठ जाता है। या रब्बा हर मुसलमानों की जायज तमन्ना को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह हम तो सोए रहते हैं, मेरे बच्चे मुझसे कहते हैं ए मेरे अब्बा मेरा हाल क्या होगा, मेरे आमाल के वजह से बच्चे थरथरा रहे हैं, मेरे आमाल के वजह से मेरे बच्चे थरथरा रहे। आप कहते हो योगी मोदी ये हाकिम वो हाकिम, अल्लाह के दर पर आ जाओ, अल्लाह सब गुना माफ कर देगा, सब गुना माफ कर देगा। अंदर आ जाइए जो रोड पर खड़े हैं बराए मेहरबानी अंदर आ जाइए, अल्लाह आपके गुनाहों को माफ फरमाए। सारा मजमा कह आमीन। आगे की तरफ आ जाइए। मेरा सीना निकल रहा है, यकीन मैंने पूरे भारत का नक्शा मेरे दिमाग में है, मैंने इतने जज्बात होकर कहीं नहीं इस तरह बयान सुना हजरत मौलाना कफील अशरफ साहब का, रोंगटा मेरा खड़ा हो रहा था। अल्लाह आप लोगों के हर जायज तमन्ना को कबूल फरमाए। बैठ जाइए अल्लाह ताला अल्लाह आपके गुलों के जिसमे खुशबू उतार देता है, जलाल हुस्नों तो परवरदिगार देता है, वो टांक टांक के रोशन तबस्सुमों के गुलाब, गमे हयात के जुल्फे उतार देता है, वो लफ्ज लफ्ज को देता है मोतियों की चमक, वो काविशाते कलम को निखार देता है, अरे वही तो देता है लहजों को रंगे पैराहन, वो हर्फ हर्फ को जलवा हजार देता है। दरूद शरीफ पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहिम। कि अल्लाह मादे से पाक है, अल्लाह मादे से पाक है, अल्लाह मादियत से पाक है। अल्लाह अब तौहीद पे बात आ गई, अल्लाह अल्लाह कह दीजिएगा। और जनाब मौलाना तनवीर जकी साहब के बहने वाले आंसुओं को भी बाकायदा तौर पे आप दुआ फरमाइए, अल्लाह ताला उनके रोने को कबूल फरमाए और उनकी और हम सब की बख्शिश फरमा दे अपने फजल व करम से। अल्लाह मादे से पाक है, अल्लाह मादियत से पाक है, अल्लाह जमाने से पाक है, अल्लाह जमानियत से पाक है। ईसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक अगर कोई प्रोफेसर पूछ बैठे, कोई डॉक्टर पूछ बैठे, इंग्लैंड का कोई प्रोफेसर, ऑस्ट्रेलिया का कोई लेक्चरर या अमेरिका का कोई बाकायदा इंजीनियर सवाल कर बैठे कि ईसा अलैहिस्सलाम 2000 साल से दूसरे आसमान पर हैं, उनके कपड़े गंदे नहीं हो रहे हैं, उनको क्या भूख नहीं लग रही है, उनको क्या बाकायदा प्यास नहीं लग रही है, क्या जवाब देंगे? आपको एक छोटा सा जवाब दे देना है कि पहले तुम आलम की बहस पढ़ो, तुम्हारे नजदीक एक आसमान है और कुरान ने 7 आसमान बयान फरमाए हैं। ये आलम आलम खल्क है, तुमको भूख इसलिए लगती है, ये इस दुनिया में बाकायदा हमें भूख लगेगी, हमें प्यास लगेगी, तबीयत खराब भी होगी, तबीयत माशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से अच्छी भी हो जाएगी, यहाँ हवाएं चलेंगी, यहाँ खाना खराब भी होगा, कपड़ा मैला भी होगा, कपड़ा धोया भी जाएगा, यहाँ बाकायदा इंतकाल भी होगा, यहाँ बच्चों की पैदाइश होगी, ये आलम खल्क है, ये आलम खल्क है। और ईसा अलैहि सलाम आलम अम्र है, आलम अम्र में है, आलम अम्र में मौत नहीं होती, आलम अम्र में बाकायदा तौर पर स्पेस नहीं होता, आलम अम्र में मुद्दत नहीं होती, आलम अम्र में मुद्दत नहीं होती, आलम अम्र में खाने की जरूरत नहीं है, आलम अम्र में पीने की जरूरत नहीं है, आलम अम्र के अंदर कपड़ा वैसे ही का वैसे ही रहेगा। अल्लाह की जात की कसम 2000 साल पहले ईसा अलैहिस्सलाम जो कपड़े पहने थे आज भी दूसरे आसमान पर उसी लिबास में अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। नारे तकबीर अजमत अंबिया जिंदाबाद, अजमत अंबिया, अजमत अंबिया। नबी मेरा शरीफ में तशरीफ ले गए, कैसे पहुंच गए अरशे मुअल्ला पर? आलम खल्क से निकले, आलम अम्र में पहुंच गए। अल्लाह आलम खल्क से निकले, आलम खल्क, आलम अम्र में पहुंच गए। वहां टाइम नहीं, स्पेस नहीं, वहां मुद्दत नहीं, वहां बाकायदा मुद्दत नहीं, जमानो मकान नहीं,
वहाँ मकान नहीं होता। मैं अर्ज कर दूं आपसे, इसलिए मैं अर्ज कर रहा था, अल्लाह माद्य से पाक है, अल्लाह माद्य से पाक है, इसलिए मैं अर्ज कर रहा था, अल्लाह माद्य से पाक है, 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 अल्लाह जमाने से पाक है, अल्लाह जमानियत से पाक है, अल्लाह आने से पाक है, अल्लाह जाने से पाक है, अल्लाह अल्लाह खाने से पाक है, अल्लाह खाने से पाक है, अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह समद, अल्लाह बेहाजत है, अल्लाह समद, अल्लाह बेख्वाहिश है, अल्लाह समद, अल्लाह बेआरज़ू है, अल्लाह समद, अल्लाह बेहसरत है, अल्लाह समद, अल्लाह बेख्वाहिश है, वलम तकुल लहु साहिबा, अल्लाह की कोई बीवी नहीं, लम यलिद वलम यूलद, लम यलिद वलम यूलद, अल्लाह का कोई वालिद नहीं, अल्लाह का कोई बेटा नहीं, अल्लाह का कोई वालिद नहीं, अल्लाह का कोई बेटा नहीं, हुमामस सनामिल लुगूब, सातों आसमान सातों जमीनों को पैदा करने के बाद भी अल्लाह थका नहीं, अल्लाह थका नहीं, बेशक अल्लाह थकता नहीं, हुमामस सनामिल लुगूब, अल्लाह को थकन नहीं महसूस होती, ला ताखुदुहु सिनतुन वला नौम, अल्लाह को ऊंग नहीं आती। सूरज, सूरज ने आज जो सफर किया, सूरज एक घंटे में कितना चल लेता है, एक घंटे में 7,20,000 किलोमीटर, एक घंटे में 7,20,000 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से सूरज चलता है, 24 घंटे में कितना चला, आज सूरज चला 1,71,80,000 किलोमीटर, 1,71,80,000 किलोमीटर सूरज चला, अल्लाह की मखलूक है, क्या सूरज थक गया, क्या सूरज थका, अल्लाह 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 जी, मैं इंतजार कर रहा हूँ, जरा मुझे इशारा दे दिया जिस तक मुकम्मल कर रहा हूँ, अच्छा बेहतर। खाने काबा की ऊंचाई 43 फीट है, खाने काबा की ऊंचाई 43 फीट है, और खाने काबा के ऊपर पहला गिलाफ हरा गिलाफ मामून रशीद ने डाला, काला गिलाफ जो डाला था वो नासिर अब्बासी ने डाला, जब से काला गिलाफ डाला गया तब से लेके आज तक काला गिलाफ चल रहा है, खाने काबा पे काला गिलाफ डालने वाले नासिर अब्बासी साहब थे। तो मैं अर्ज कर रहा था आपसे अल्लाह रब्बुल आलमीन बाकायदा तौर पे खालिक कायनात है, कामिलुल ज़ात है, मैं अर्ज कर दूं आपसे, इसलिए 5 वक्त की नमाजों की पाबंदी कीजिए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कुदरत देख लीजिए, एक तरफ हाथी, इतना बड़ा जीव, इतना बड़ा जानदार, 5,000 किलोग्राम का हाथी, और दूसरी तरफ चींटी, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, हाथी का वजन 5,000 किलोग्राम और चींटी का वजन 2 मिलीग्राम, चींटी का वजन 2 मिलीग्राम, जहन में बात आई, ये गूगल नहीं बताएगा आपको, मालूम कीजिए गूगल से, जरा से गूगल थोड़ी बता देगा, ये अल्लाह की कुदरत है कामिला को आपको बाकायदा तहकीक करनी पड़ेगी। जो साथ में रहते हैं वो जानते हैं हमारे रात दिन कैसे गुजरते हैं, जोड़ घटाने में गुजरा करते हैं। मैं अर्ज कर दूं आपसे एक तराजू के पल्ले में, ऐ अल्लाह ताला, एक तराजू के पल्ले में अगर हाथी को बैठा दें तो दूसरे तराजू के पल्ले में कितने करोड़ चींटियां रखें, 2 मिलीग्राम की चींटी, हिसाब लगाया तो जवाब आया, तराजू के एक पल्ले में बाकायदा हाथी बैठाइए तो तराजू के दूसरे पल्ले में 2.5 अरब चींटियां रखी जाएंगी, तब बराबर होगा। सुभान अल्लाह, खालिक भी अल्लाह मालिक भी अल्लाह। एक तरफ परिंदों में सबसे बड़ा परिंदा शुतुरमुर्ग, 150 किलोग्राम का बाकायदा परिंदा शुतुरमुर्ग उड़ नहीं पाता, परिंदा उड़ नहीं पाता 150 किलोग्राम वजनी, सबसे बड़ा परिंदा अल्लाह ने पैदा किया, और दुनिया का सबसे छोटा परिंदा हमिंग बर्ड ऑस्ट्रेलियम पाया जाता है, 2 ग्राम, सिर्फ 2 ग्राम का, तराजू के एक पल्ले में अगर शुतुरमुर्ग बैठाएं तो तराजू के दूसरे पल्ले में कितने हमिंग बर्ड बैठाएं, जब मैंने हिसाब लगाया तो 75,000 चिड़िया आई कि 75,000 हमिंग बर्ड एक तरफ और एक शुतुरमुर्ग एक तरफ, खालिक भी अल्लाह मालिक भी अल्लाह। ये मार्टिन कूपर बनाने वाला कितना दिमागी था, मार्टिन कूपर जिसने बाकायदा मोबाइल बनाया, 3 अप्रैल 1973 को अल्लाह के दिए हुए दिमाग का तो इस्तेमाल किया। मौलाना तनवीर साहब का दिमाग, इसका वजन क्या है, उसका उनकी दिमाग का वजन क्या है, 1 किलो 362 ग्राम का दिमाग है, और उसके अंदर 10 लाख सुराख है। मैं अर्ज कर दूं आपसे, थॉमसन 122 साल पहले थॉमसन ने माइक बनाया जिससे आज हमारी और आपकी आवाज एक दूसरे की आवाजें हम लोग सुन रहे हैं। मैं अर्ज कर दूं आपसे, और विल्बर राइट ने अल्लाह के दिए हुए दिमाग का इस्तेमाल किया तो 1903 में हवाई जहाज जैसी बर्क रफ्तार सवारी बना डाली। ब्राडशाह ने अल्लाह के दिए हुए दिमाग का इस्तेमाल किया तो 1920 में स्कूटर बना डाली और बाकायदा डीजल बाकायदा ट्रेन घसीट के चलता है, उसका नाम ही डीजल था भैया, उस आदमी उस इंजीनियर का नाम है डीजल जिसके नाम पे इसको डीजल बोलते हैं, पूरा नाम है रुडोल्फ डीजल जर्मनी का। 1892 में अल्लाह के दिए
दिए हुए दिमाग का इस्तेमाल किया तो उसने बाकायदा इंजन बना डाला। मैं अर्ज कर दूं आपसे ऐसे ही मैकमिलन ने अल्लाह के दिए हुए दिमाग का इस्तेमाल किया तो 1839 में साइकिल बना डाली। डैमलर ने 1885 में अल्लाह के दिए हुए दिमाग का इस्तेमाल किया तो बाइक और मोटरसाइकिल बना डाली। खालिक भी अल्लाह, मालिक भी अल्लाह, राज़िक भी अल्लाह, अव्वल भी अल्लाह, आखिर भी अल्लाह। 1 किलो 362 ग्राम का दिमाग बना दिया, 1 किलो 362 ग्राम का दिमाग बना दिया, 350 ग्राम का दिल बना दिया, 350 ग्राम का दिल बना दिया, 171 ग्राम की किडनी और गुर्दा बना दिया, 171 ग्राम की किडनी और गुर्दा बना दिया, 1 किलो 300 ग्राम का बाकायदा फेफड़ा बना दिया, 1 किलो 300 ग्राम का फेफड़ा बना दिया और 1.5 किलोग्राम का लीवर जिगर बना दिया, 1.5 किलोग्राम का लीवर और जिगर बना दिया। मैं 7 ग्राम की आंखें बना दी, 7 ग्राम की आंखें बना दी। मैं अर्ज कर दूं आपसे, 7 ग्राम की आंखें बना दी और पूरे बदन में 206 हड्डियां रख दी, पूरे बदन में 206 हड्डियां रख दी। 42 लीटर पानी भर दिया बदन में, 42 लीटर पानी हर इंसान के बदन में है, 42 पानी खूब पिया कीजिए, 42 लीटर पानी बदन में रख दिया, 5.5 लीटर खून रख दिया, 5.5 लीटर खून रख दिया। तो दिल की धड़कन को अल्लाह ने एक दिन में 1,03,680 मर्तबा दिल को धड़का दिया। खालिक भी अल्लाह, मालिक भी अल्लाह, नारे तकबीर, सुभान अल्लाह। ये चांद 3,64,000 किलोमीटर की बुलंदी पर से अपनी चांदनी पहुंचा रहा है, ये सूरज 2 नॉन इलियन, नॉन इलियन का मतलब कितना, 2 लिखिए, 2 के आगे 30 जीरो लगाइए, 30 जीरो, शंख के अंदर पदम 10 पदम, नील 10 नील, शंख 10 शंख, नील 10 नील, पदम 10 पदम, शंख 10 शंख, 17 जीरो आएंगे। हम 30 जीरो की बात कर रहे हैं। आदमी कहता है मौलवियों की गणित बड़ी कमजोर है, मैथ नहीं आती, हिसाब बड़ा कमजोर है। आइए जरा मुफ्ती साहब से एक मरतबा मीरास का सवाल करके देखिए, पता चल जाएगा मुफ्ती की गणित, मुफ्ती के पहाड़े और मुफ्ती का हिसाब कितना मजबूत होता है। मुफ्ती साहब जब बताएंगे, आप पूछिए मुफ्ती साहब, वालिद साहब का इंतकाल हो गया, हमारे वालिद में के की जमीन जायदाद में से कितना हिस्सा मेरी वालदा का, कितना हिस्सा मेरा, कितना हिस्सा मेरी बहन का, तो मुफ्ती साहब बताएंगे इतने बटे इतना हिस्सा मेरी वालदा आपकी वालदा का, इतने बटे इतना हिस्सा आपका, इतने बटे इतना हिस्सा आपकी बहन का। मुफ्ती साहब इतने बटे लगाएंगे, दे बटे दे बटे दे बटे, क्या घूमेंगे आप, घूमेंगे कटे कटे, अल्लाह अल्लाह, आप मुफ्ती से कटे कटे घूमेंगे, मुफ्ती के बटे नहीं बर्दाश्त कर पाएंगे, दीवार से सटे सटे गुजर जाएंगे, मुफ्ती के बटे नहीं बर्दाश्त करो। आप मिलियन ही तो सब जानते हैं, 10 लाख मिलियन हुआ ही कितना, 10 लाख बिलियन कितना हुआ, 1 अरब ट्रिलियन कितना हुआ, 10 खरब क्वाड्रिलियन कितना हुआ, एक शंख। मैं अर्ज कर दूं, हम बात कर रहे हैं सेप्टिलियन के बाद, बाकायदा तौर पे सेप्टिलियन के बाद सेक्सटिलियन के बाद ऑक्टिलियन के बाद आता है नॉन इलियन, 30 जीरो वाली गिनती आती है। सूरज का वजन इतना है कि 2 लिखिए, 2 के बाद 30 जीरो लगाइए, इतने किलोग्राम का सूरज है। अल्लाह, आपकी ये ट्यूबलाइटें जुड़ी हुई हैं, मिली हुई हैं, बंधी हुई हैं। अल्लाह का सूरज किसी रस्सी से बंधा हुआ है क्या? नहीं नहीं नहीं। चांद का वजन कितना? व्हाट, मेरी बेटी ने पूछा था मुझसे कि बाबा टेल मी नाउ व्हाट इज द वेट ऑफ द मून, टेल मी व्हाट इज द वेट ऑफ द मून। मेरी बेटी ने मुझसे पूछा, मुस्फिरा अशरफ, मेरी बेटी का नाम मुस्फिरा अशरफ है, मुस्फिरातुन ज़ाहिकतुन मुस्तबशिरा, कुरान मजीद की 30वें पारे की आयत शरीफा है। तो मुस्फिरा ने पूछा कि बाबा व्हाट इज द वेट ऑफ द मून, सूरज चांद का वजन कितना है? तो मैंने कहा कि बेटी बिटिया चांद का वजन 81 अरब टन है, 81 अरब टन है। आप एक क्रिकेट की बॉल को जिसका वजन सिर्फ 155 ग्राम है, 155 ग्राम है, उसको हवा में लटका नहीं सकते। ये हल्का फुल्का गुब्बारा इसको आप बांधे हुए हैं तो ये टिका हुआ है। अल्लाह का चांद बगैर किसी खंबे के बंधा हुआ है। खालिक अल्लाह, सुभान अल्लाह, राज़िक भी अल्लाह, सहाबा इकराम के जिक्र खैर के साथ मुझे इजाजत दे दीजिए, अभी बहुत सारे काम बाकी हैं। नबी को देखने बरकत के तौर पर इस इलाके में जिक्र सहाबा हो जाए, बरकत के तौर पर आप सुभान अल्लाह जरूर कहिएगा। मौलाना आपका साथ, सुभान अल्लाह, नबी को देखने वाले सबसे पहले सहाबा, नबी को सबसे पहले नबी समझने वाले सहाबा, नबी को सबसे पहले रसूल मानने वाले सहाबा कराम हैं, नबी के दुलारे सहाबा हैं, नबी के प्यारे सहाबा हैं, नबी के दुलारे सहाबा हैं, नबी के प्यारे सहाबा हैं, नबी के अपने सहाबा हैं, अल्लाह अल्लाह, अपने सहाबा हैं, नबी के करीबी सहाबा हैं, नबी के मुकर्रब सहाबा हैं, नबी के मुकर्रब सहाबा हैं, नबी के मुरीद सहाबा हैं, नबी के बेटे सहाबा हैं, नबी के शागिर्द सहाबा हैं, नबी के राजदार सहाबा, नबी के खिदमत गुजार सहाबा,
नबी के राजदार सहाबा, नबी के खिदमत गुजार सहाबा, नबी के दिलदार सहाबा, नबी के वफादार सहाबा, नबी के दिलदार सहाबा, नबी के वफादार सहाबा, नबी के बावकार सहाबा, नबूवत के गवाह सहाबा, नबी की नबूवत के गवाह सहाबा, नबी की रिसालत के गवाह सहाबा, नबी जो लोग कहते नहीं ये हदीस शरीफ की हिफाजत उस तरह नहीं हुई जैसे कुरान की हिफाजत हुई थी, हदीस शरीफ की हिफाजत इस तरह से हदीस की किस्में नहीं मालूम, दो लफ्ज फारसी के नहीं पढ़ सकते, दो लफ्ज उर्दू के ठीक तरीके से लिख नहीं सकते, मगर मोबाइल के ऊपर आलिम मुफ्ती बने हुए हैं, मोबाइल के ऊपर जो समझ में आ रहा है बाकायदा दीन के नाम के ऊपर पोस्ट किए जा रहे हैं। मैं अर्ज कर दूं आपसे, मैं अर्ज कर दूं, इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूं कि नबी की नबूवत के गवाह सहाबा जिन लोगों ने कुरान पहुंचाया है, जिन सहाबा ने उम्मत तक रुवातुल हदीसी हुम रुवातुल कुरान रुवातुल कुरानी हुम रुवातुल हदीसी, जिन सहाबा ने कुरान पहुंचाया है उन्हीं सहाबा ने हदीस पहुंचाई है, उन्हीं सहाबा ने हदीस पहुंचाई है। जब कुरान पहुंचाने के मामले में सहाबा काबिले यकीन हैं तो हदीस रसूल पहुंचाने में सहाबा काबिले मशकूक कैसे हो गए? सुभान अल्लाह, क्या सच्ची हकीकत। जब कुरान पहुंचाने के मामले में सहाबा काबिले एतमाद हैं तो हदीस पहुंचाने के मामले में सहाबा काबिले एतमाद क्यों नहीं? ये ज़ाब्ता है रुवातुल हदीसी हुम रुवातुल कुरानी, जिन लोगों ने कुरान पहुंचाया उन्होंने हदीस पहुंचाई और जिन लोगों ने हदीस पहुंचाई उन्होंने कुरान पहुंचाया। तो नबी की नबूवत के गवाह सहाबा, नबी की रिसालत के गवाह सहाबा, नबी की नबूवत के गवाह सहाबा, नबी की रिसालत के गवाह सहाबा, नबी की शरीयत के गवाह सहाबा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सहाबा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह के गवाह सहाबा, नबी की सुन्नत के गवाह सहाबा, नबी की ताकत के गवाह सहाबा, सुभान अल्लाह की हिम्मत के गवाह सहाबा, नबी की इबादत के नूरानी सूरत के गवाह सहाबा, नबी की पाकीज़ा सीरत के गवाह सहाबा, नबी की दयानत के गवाह सहाबा, नबी की सदाकत के गवाह सहाबा, नबी की इताअत के गवाह सहाबा, नबी की कनाअत के गवाह सहाबा, नबी के नाम के गवाह सहाबा, नबी के काम के गवाह सहाबा, नबी के नाम के गवाह सहाबा, नबी के काम के गवाह सहाबा, नबी की शाम के गवाह सहाबा, नबी के मकाम के गवाह सहाबा, नबी की शाम के गवाह सहाबा, नबी के मकाम के गवाह सहाबा, नबी के एहतिशाम के गवाह सहाबा, नबी के एहतिशाम के गवाह सहाबा, और नबी की आन के गवाह सहाबा, नबी की शान के गवाह सहाबा। मैं इजाजत ले रहा हूँ, सुभान अल्लाह कह दीजिएगा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नबी की आन के गवाह सहाबा, नबी की शान के गवाह सहाबा, नबी के गुमान के गवाह सहाबा, नबी की आन के गवाह सहाबा, नबी की शान के गवाह सहाबा, नबी के बयान के गवाह सहाबा, नबी की जुबान के गवाह सहाबा, नबी की जुबान के गवाह सहाबा, नबी के बयान के गवाह सहाबा, नबी के खानदान के गवाह सहाबा, नबी के खानदान के गवाह सहाबा, और अर्श मुअल्ला से सीने मुस्तफा पर, अर्श मुअल्ला से सीने मुस्तफा पर, अर्श मुअल्ला से सीने मुस्तफा पर नाजिल होने वाले कुरान के गवाह सहाबा। नारे तकबीर, आजमते कुरान जिंदाबाद, शहरे मक्का बेमिसाल, शहरे मदीना बेमिसाल, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, मक्का बेमिसाल, शहरे मक्का बेमिसाल, शहरे मदीना बेमिसाल, गुंबद खजरा बेमिसाल, गारे हिरा बेमिसाल, शहरे मक्का बेमिसाल, शहरे मदीना बेमिसाल, गुंबद खजरा बेमिसाल, और कह दीजिए आज का सुखाई का जलसा बेमिसाल। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये थे हमारे हजरत इज्जत अजीमुल मर्तबत बैन अल-अक़वामी शोहरत याफ्ता आलिम कबीर फाजिल जलील बहरुर रईक अदीमुन नज़ीर मुअर्रिख इस्लाम चहीते हिंदुस्तान हजरत मौलाना कफील अशरफ साहब चतुर्वेदी दामत बरकातुहुल आलिया की ज़ाते गिरामी, जिन्होंने दीन और दुनिया के तमाम तर बयानात को आपके सामने पेश रखा। दिल तो ये चाह रहा था कि हजरत की जबान से पूरी रात क्या पूरी जिंदगी समाप्त करते रहूं, लेकिन वक्त उतना दरकार नहीं था। वक्त फुर्सत है कहां, काम अभी बाकी है, नूरे तौहीद का इत्माम अभी बाकी है।